Say it.
जय जय श्री राधे।
राधा का नाम अनमोल बोलो राधे राधे राधा का नाम अनमोल बोलो राधे राधे श्याम का नाम अनमोल बोलो राधे राधे श्याम का नाम अनमोल बोलो राधे राधे राधा का नाम शंकर के डमरू से आवाज आ मेरा हे राधे शंकर के डमरू से आवाज आ मेरा हे राधे शंकर के डमरू से आवाज आ मेरा हे राधे शंकर के डमरू से आवाज आ मेरा हे राधे सरयों के धार से आवास आ मेरा हे राधे सरयों के धार से आवास आ मेरा हे सरयों के धार से आवास आ मेरा हे राधे सरयों के धार से आवास आ मेरा हे राधे अनमोल बोलो राधे राधे अनमोल बोलो राधे राधे श्याम Yeah.
Thank you.
Ik zal een introductie doen wat betreft mijn succesmodel en de filosofie, om ons weer even scherp te houden. En daarna zal ik enkele deel vragen om de lezing over te nemen. Misschien dat er in de tussenkomst ook nog een klein agenda zal plaatsvinden, maar dat ziet u. Voordat ik met mijn speech begin, ik zal in Engels spreken, zal ik eerst de pranamen reciteren. Dat is iets wat we altijd moeten doen voordat we over de filosofie spreken en zo doen. Voor de mensen die kennen, die kunnen mee. And also to his dear disciple who is present here, Om Vishnu Bharata Sutrasita Sri Srimad Vedanta Sridhar Maharaj. To all our gurus in our Rupanuga Guru land, to all the Vaishnavas, Vaishnavis, and also my pranam to all the guests who came here to spend this precious time of hearing Harikatha. My utmost respect to you all. So, we all came actually to one connection, and that connection was the Bhagavad Gita, where we all followed the 5 days course of the Bhagavad Gita. We came to know, hopefully, what the Lord is trying to communicate to all the Jivatmas, to all the souls in this material world. Because this conversation between Sri Krishna and Arjuna was actually one conversation what was actually not meant only for Arjuna at that time. But this conversation had so much deep philosophical truth that it was actually spoken to all individuals in this material world. All the human beings who took birth in this human body. It is not discriminated for only one certain race or something. It was in universal knowledge, what is given to all who is interested. So one of the important verse, what Krishna is telling about the situation, is as follows. Vedaham samadhi dani vartamanani chanu bhavishyaji chabunam bhavishyaji chabutani mamduk veda nakascha. He's actually saying his position and his situation
is where we actually, if we understand this verse, what he's saying, we have to be actually a little bit more ashamed of the situation. Because what he's saying, he's saying that actually, I know everything. I know everything. Not only that, he knows the past, the present, and the future. He's saying. He's saying also that he knows every individual person personally, because he's present in the heart of every individual. But the last sentence is the most pathetic sentence. He's saying, "Mam tu veda na kaschun," but nobody knows me in truth. Although he's knowing everyone, but nobody knows him. So that is his situation. Although the Lord has provided us with all these facilities in this material world, where everything is taken care of. Not any one animal. Yeah, he's taking care of even all the insects he's taking care of. Can you imagine? So, people who are very fortunate, they say, Brahmande Brahmite Konya Bhagyan Jiva Guru Krishna Prasad Bhai Bhakti Laka Beach. One wonderful verse it is given, Brahmande Brahmite Konya Bhagyan Jiva. That the souls are taking birth in different Brahmandas. And in the Brahmandas, in the universe, they can take birth in the higher planet system, because there are 14 planet systems there. They can take birth according to the karma also in the lower planet system, where Patala Loka is also there. And it is said that actually we are wandering in this cycle of repeated birth and death. In this earth we can take also birth. In different body, it's a human body, but we can also take birth as an animal. So in this verse it is saying, all these jiva atma are wandering in this Brahmanda. For time immemorial, since beginning, we are wandering, we are taking birth. And from one station to another station, we are taking birth, and we are making from one station our home. But we are forgetting actually that we are all travelers. We are all tourists in this material world. We have to know our destination. Where to go, how to go, how to achieve that destination. That is true knowledge, what the Bhagavad Gita is showing us. But although people are coming and accepting the Lord in different ways, most of the people are forgetting the Lord. That is the situation of Kali Yuga. Most of them are totally unknown by the Lord's glories. But the people who are trying to accept the Lord or trying to find the Lord, still Krishna is saying that it is very rare that one can achieve Him. Manusha nam sahajrasu kashchi chadate siddhaye yadatam adi siddhanam kashchi mam iti tattvata. He is saying that although people are coming on this path of bhakti, or different karmakan bhakti, gyan bhakti, we can do different paths. We can come in different paths. From all these thousands of people who are trying to get perfection, yes, only one knows me in truth. So most of the people who are practicing religion, Krishna is saying most of them, they don't know me in truth. That's why he's saying, Bhavunam Janmanam Ante Gyanam Vam Parpadyante Vasudev Saromiti Sa Mahatmaha Sudurla. It takes many births, many lifetimes to come to the conclusion that Vasudev Sarvam Iti, that Vasudev is the cause of everything. Sarvam Iti. And the one who comes to this conclusion and surrenders unto the Lord, Krishna is saying, such a person is not an Atma, but Maha Atma,
And he's not only a Mahatman, a great soul, but it is Sudurlabh. He's very rare to find. So, why I'm telling this? We have to know that what we actually are giving here is Sudurlabh. It's very rare. You cannot find it. It's a jewel. You cannot find. You can find maybe many of diamonds in this world. Diamonds are not very easy to find. But you can find it very easy. But to get this jewel of bhakti, it is very rare to get. If you try to understand this, then we will see that we can realize how fortunate we are. Bhagyavan. That's why I say Bhagyavan Jiva Guru Krishna Prasad is my bhakti lata beach. By the mercy of the Lord, we come on this path. And by the mercy of a guru, we receive this bhakti lata beach, this creeper of bhakti in our heart, where we can grow till the kingdom of the Lord. But the process there is given very clearly. Really clearly. It is said in the scripture, sadhu sanga, sarva shastra kari, lava matra sadhu sanga, sarva siddhi hari. That only by the association of a bona fide sadhu, sadhu sanga, sarva shastra kari, every scripture is telling this. Lava matra sadhu sanga, one moment of association of a sadhu, sarva siddhi hari, we can achieve all perfection. So the process is given very clearly. We cannot approach the Lord directly, he said. It is impossible for those who are thinking, oh, I don't need any guidance. I can get bhakti in my heart and I can approach the Lord. That is a big blunder, a big mistake in the calculation to get to approach the Lord. Krishna is saying, that's why in the Bhagavad Gita very clearly, tat vidhi paripatena pariprasthena sevaya upadikshatita jnanam jnaninas tattva darshina. That if you want to know me in truth, you have to approach a bona fide guru. In a humble way, we have to ask him questions. All our doubts, what is in there, we have to emphasize to him. And sevaya, we have to ask him what kind of seva, what kind of devotional service we can do for him. And he's saying not an ordinary guru. He's saying tattva darshina guru. The one who not knows the truth but sees the truth. He's saying tattva darshina. Darshina means seeing, the seer of the truth. Because he has realized everything in his heart. By the process of sadhana, he realized his heart. And what is the definition of a sadhana? It is also given. Everything is given, the definition. We have to study, we have to understand all these topics. Sadhanoti sadhyati cha krishna prem iti sadhu. It's one of the verbs. That a sadhu is one who knows the sadhya, who knows the goal very clearly, because he's achieved that goal. And he is very expert in practicing this process. He's expert. He knows every details. How to approach the Lord in what certain way and what kind of mood we have to have in our heart. Because knowing this, he can teach everyone very directly, clearly how to approach. Because he's an expert. He knows the most. Like if you are totally lost in a big forest, that is actually our situation. We are lost in a big forest of this material existence. Who can deliver you from this forest? Someone who's also lost. Someone will come, oh, I know the way, but actually he doesn't know the way, he will take you to a lion. Big problem will come. So someone who came from outside the forest, inside, and knows the way how to go outside, that person can take us from this forest. So that's why a guru has to have this qualification that he knows exactly the way. If we have faith in his words, in his guidance, then only what we have to do is surrender unto his lotus feet and he will guide us from this material existence. So
Many, many verses are there to clarify this. But one simple verse is also there. It is say, Jiva Shakshat Nahi Tatar Chaitya Tatar Guru Chaitya Rupa Siksha Guru Haya Krishna Mahanta Swarupa. It is said that we cannot see the Lord from our eyes. We have to have, like Arjun got also Drishti Shakti for that, a really special Shakti. We cannot see the Lord directly. So that's why the Lord is coming in our life as a Siksha Guru. And that Siksha Guru is related to our Chaitya Guru. And who is this Chaitya Guru? The Paramatma in our heart. When we desire to come to the Lord, this Paramatma will expand, manifest himself as a real bona fide Siksha Guru. And at the same time, Siksha Guru is Krishna Mahanta Swarup. It is the Swarup of the Lord. But not, he's not the Lord, but he's a perfect representative of the Lord. So that's why we have to understand that when we are coming in the satsang, we only can come if we have Sukriti, Bhakti to Bhagavat, Sanjay. And they say that Bhakti to Bhakta Sanjayate, Sanjayate, Sapsanga Prati Prabhir, Sukrita Purva, Sanchita. It is very clearly explained that when we come in the satsang, only if we have Sukriti. And what is that Sukriti? If we have done many, many pious transcendental activities in our previous life. All these activities will accumulate in one big Sukriti bag, actually. And if this bag is full, then we will have Sadhu Sangha. Before that, it's not possible to get Sadhu Sangha. So you can imagine. You can imagine if we are coming in this satsang where Sadhu is there, then we have to know that I have got many, many Sukriti in my previous life, knowingly or unknowingly. I did something good in my life to get this kind of association. And at the same, when we get this association, it is a sign that it will not take long enough that we are getting, we will reach the Lord Himself. Because the Lord is helping us now by sending His Guru, His representative. So, this is why I'm standing actually also here. This is the reason also. Because of my beloved Siksha Gurudev, Bhaktivedanta Sridhar Maharaj. Because of his instruction, 5 years ago, he personally gave me his instruction to start a seminar and try to approach all these souls who are interested in the knowledge of the Bhagavad Gita. He forced me actually to start. I didn't have the time. I didn't know how to start this because I had also one business going on. I had my work and everything. But still, he gave me a direct instruction. Next year, when I will come, I want to see result. So I took this instruction very seriously. And by His mercy, by His powerful instruction, I started this seminar 5 years ago. And in this 5 years, so many, many Jivatmas came to the seminar. And so many Jivatmas became very serious on this path and accepted the Lord in their heart and our parampara in our heart. And they are practicing daily, and they are making progress. I'm seeing all this result. So many people, I didn't know that so many people would be interested to hear about the Bhagavad Gita. But a sadhu has a vision. I didn't know this vision. I just carry out his instruction. But a sadhu has a vision. And he knew, he was convinced that many people will come. And that's why I'm very happy that all you came, because I had a very tough job on my head to follow his instruction. But somehow or another, I became a little bit successful. But not successful enough, because today I was telling you, there are maybe like 400,000 Indian people from India, Suriname, living almost here. And also other religion people also coming. So many millions of people are living in Holland. I just approached a couple, statistically. So I hope
By the mercy of the Vaishnavas, I can carry on this wonderful seva, and I can approach many wonderful souls who are inspired to take their life seriously and to have a goal to achieve the Lord, not only to achieve, but to get pure love, bhakti for the Lord, because that is our goal. That is our goal. Our goal is not to be free, actually. Free is coming if you are truly surrendering to the Lord and have pure bhakti in your heart, then everything is taken care of. So that's our philosophy. And I hope today, by hearing from a real bona fide Vaishnava who came in this Brahma Madhya Gaurya Sampradaya, who got all his jewels from his Gurudev Bhaktivinoda Narayan Goswami Maharaj, and all this Guru Parampara, very exalted scholars and Mahabhagavats, actually, very great souls. And now, because of the mercy of the Lord, we are here in Raisvaik, and we are receiving this mercy, and it will continue for every soul who is taking their life very seriously and trying to achieve the highest goal, and it is to come under the lotus feet of Radha Krishna. I'm thanking you all by coming here, and I'm wishing you a wonderful day today by enjoying the Harikatha that is coming from my Shiksha Gurudev. And after that, we will have a feast. We will see what is the meaning of a feast is. We will have a little party, actually, because it is very nice in these occasions to be with so many exalted people and so many wonderful souls. And after that, we will have some prasad. So, I thank you very much. Panchakau Patrubhich. जनसलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमः महाबलाय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरतुसे नमः हे कृष्णकरुणासिन्धो दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त श्रीराधाकान्त नमस्तुते तप्त काञ्चन गौराङ्गे राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभायनसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वृन्दाय तुलसीदेव्यै प्रियाय सर्वस्वच कृष्णमूर्ति प्रजदेवी सत्यवते नमो नमः जय रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ ऐसा गोसाई करी चरण बंदन जहाँ गुरु घनास अभीष्ट पुरन श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीमद गौरभक्तवृन्द बल लोग बोलो मैं सुनूंगा जोर से।
सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोत्तर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज जी के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोत्तर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रीला नारायण गोस्वामी महाराज जी के चरण सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित वैष्णव वैष्णवी माता पिता भाई बहन सभी को मैं यथाजोग्य प्रणाम करता हूँ। आज हम लोगों का बहुत बहुत ही अच्छा दिन है क्योंकि हम सबके साथ भगवत कथा और भगवत कीर्तन के लिए हम सबके सब यहाँ उपस्थित हुए हैं। इसलिए श्री शंकर जी माता पार्वती को कहते हैं, बोले पार्वती जगत में सब चीज सुलभ है लेकिन पार्वती जगत में एक चीज बड़ा दुर्लभ है। मैया पार्वती प्रश्न करती हैं, बोले प्रभु जगत में किस चीज की दुर्लभ है। शंकर जी कहते पार्वती बोले सत संगति दुर्लभ संसारा निमी सदंड भर ए कौवारा। बोले पार्वती जगत में जो सत्संग और जो भगवत कथा पार्वती ये जगत में बड़ा दुर्लभ है। अगर जीवन में एक घड़ी नहीं तो आधी घड़ी कहते आधी से पुण्य आज तुलसी सतसंगत में नासे कोटि अपराध। अगर जीवन में एक घड़ी अगर मिल जाए, एक घड़ी नहीं आधी घड़ी, बोले आधी से अगर आधी समय भी जीवन में साधु संग और भगवत कथा जीवन में मिले तो ये जीवन हमारे धन्य हो जाता है। जिसको भागवत में बताए तुलयाम लवना भी न स्वर्ग न अपुनर्भव भगवत भक्त संगस्य मर्त्यानाम किमुतासस्य। इसलिए यहाँ पर स्वयं भगवान पृथु महाराज जी साधु संघ की महिमा कहते हैं। अगर जीवन में एक लव अगर जीवन में साधु संघ मिल जाए, बोले एक लव कितना समय, बोले एक सेकेंड जैसे हो गया उसको ग्यारह भाग कर लो, ग्यारह भाग का जो एकमा भाग को एक लव कहते हैं। अगर जीवन में इतना समय अगर जीवन में साधु संग मिल गया तो कहते जिसको साथ में स्वर्ग और मुक्ति को भी बराबर नहीं कर सकते, इतना महिमा साधु संग की। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी श्री परीक्षित महाराज को कहते बोले परीक्षित ये जो भगवत कथा है कभी जो भगवत कथा है ये बड़े भाग्यवान को प्राप्त होता है, कभी ये बड़े भाग्यवान को ये साधु संग प्राप्त होता है। इसलिए सुखदेव गोस्वामी कहते परीक्षित बल स्वर्गे सत्य च कैलासे वैकुंठे नास्ते अमरस। आज हमें जो सौभाग्य प्राप्त हुआ है, सुखदेव गोस्वामी कहते परीक्षित अगर स्वर्ग में देवता रूप में जन्म लेने पर भी ये देवताओं का भाग्य में भी ये भगवत कथा नहीं मिलती है। इसलिए भागवत में आती है जब श्री सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को कथा सुनाने जा रहे थे, स्वर्ग से 33 करोड़ देवता अमृत कलश लेकर के आते हैं, बोले सुखदेव गोस्वामी लो ये पूरा का पूरा ये अमृत कलश ले लो और परीक्षित महाराज को पिला दो, लेकिन इसका विनिमय में हमें ये थोड़ी सी भगवत कथा हमें सुना दो। लेकिन सुखदेव गोस्वामी देवता को वहां से भगा दिया, वहां से उनको उन्होंने
भगा दिया, बोले कथा नहीं सुन सकते हो। मतलब है स्वर्ग में देवता रूप में जन्म लेने पर भी उनको सौभाग्य में भी भगवत कथा नहीं मिल सुनने को मिलती है। मतलब जो हम लोग जो बैठ कर कथा सुन रहे हैं ना, कभी देवताओं से भी हम ज्यादा सौभाग्यवान है। इस चीज को मानते हो, देवता से भी ज्यादा सौभाग्यवान है। इसलिए बोले नजत्र वैकुंठ कथा सुधा बगा, कभी जहाँ पर भगवान की कथा नहीं, कहते सुरेश लोक अपि नब्बै सभ्यताम, वो ब्रह्मलोक क्यों नहीं हो, वो स्वर्ग लोक क्यों नहीं हो, हम वहाँ जाना नहीं चाहते हैं जहाँ पर तुम्हारी जन्माष्टमी नहीं, जहाँ पर राम का जन्मोत्सव नहीं, जहाँ पर होली नहीं, जहाँ पर राधा रानी की जन्मोत्सव नहीं। कहते सुरेश लोक अपि नब्बै सभ्यताम, कहते देव लोक होने पर भी हम वहाँ जाना नहीं चाहते, मैं तो वहीं रहना चाहता हूँ जहाँ पर भगवत कथा कीर्तन भगवत स्तुति हो। इसलिए कहती है सौभाग्य स्वर्ग में भी नहीं। सुखदेव गोस्वामी कहते स्वर्ग की बात छोड़ दो, ये ब्रह्मांड का सबसे ऊंचाई लोग है ब्रह्म लोग, जहाँ पर पितामह ब्रह्मा जी रहते हैं। कहते ब्रह्म लोग में जन्म लेने पर भी वहां पर भी ये भगवत कथा नहीं। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बोले वहां पर गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बोले कथा है तो भेदे भावना बिहाई, सोनी बात सारे आई। अगर ब्रह्मा जी को कहीं पता चलता है कहीं हरी कथा हो रही है, कहीं हरी कीर्तन हो रहा है, अब लोग कहाँ से आए हैं, आसपास से 10, 20, 50 किलोमीटर दूर से आए होंगे। लेकिन ब्रह्मा कहाँ रहते हैं, बोलिए ब्रह्मांड का सबसे ऊंचाई लोग है ब्रह्मा है। अगर ब्रह्मा जी को कहीं पता चले कहीं भगवत कथा कीर्तन हो रहे हैं, वो ब्रह्म लोग को छोड़ करके वो अकेले नहीं, कदा अपना पत्नी को साथ में लेकर के आते हैं। बोले सारदे जल्दी जल्दी चलो, कथा शुरू होने से पहले हम अपना आसन में बैठ जाए। इसलिए वो ब्रह्म लोग छोड़ करके आते हैं। कहते ब्रह्म लोग की बात ही छोड़ दो, ब्रह्म लोग को ऊपर भी जो कैलाश लोग है विरज का उस तरफ में, कहते श्री कैलाश लोग है। कहते कैलाश लोक में जन्म लेने पर भी वहां पर भी भगवत कथा नहीं। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी रामचरित मानस में वो कहते हैं, बोले एक बार त्रेतया योग माहि संभो गए को भजारी सिपाही। कहते एक समय से त्रेतया युग में शंकर जी अपना पत्नी सती को लेकर के कैलाश लोक से कहां पर कथा सुनने के लिए आते हैं, इसी मृत्य जगत में आते हैं। लेकिन अकेले नहीं आते, पार्वती को लेकर के आते हैं। यहाँ एक शिक्षा देते हैं, जब आप कथा सुनने के लिए आओ ना, अगर पति आए तो पत्नी को लेकर जरूर आना, अगर पत्नी आए ना जरूर पति को लेकर के आना, वो कहते अकेले नहीं आनी चाहिए। इसलिए जब देवता लोग आए वो अकेले नहीं आए, वो देवियों को लेकर के आते हैं। ब्रह्मा जी आए तो अकेले नहीं आए, ब्रह्माणी को लेकर के आए। शंकर आए तो अकेले नहीं आए, पार्वती को लेकर के आए। बोले ऐसे क्यों, हम अकेले क्यों कथा में नहीं जाए, दोनों दोनों क्यों कथा सुनने के लिए जाए। पुलिस का रहस्य सुनो, जैसे विजय ने सेमिनार दिया आपको, जब आप 5-6 दिन तक सेमिनार आपने सुने, आपको दिमाग में बैठ गया होगा भैया ये जो जीवन है ये साधारण जीवन नहीं, ये जीवन 84 लाख जन्म के बाद में एक बार मिला है। जिसको भगवान राम अयोध्या वासियों को समझाते हैं, बड़े भाग्यमान सतन पावा सुर दुर्लभ सदन ग्रंथन गावा। ये मानव शरीर देवताओं के लिए भी ये मानव शरीर दुर्लभ है। आप जगत में पुण्य कर्म करके स्वर्ग जा सकते हो, लेकिन स्वर्ग में ऐसे कोई कर्म नहीं जो कर्म करके फिर आप मानव शरीर ले सकते हो, ऐसे वहां पर कोई कर्म नहीं है। इसलिए कहते साधन धाम मोक्ष करे द्वारा, भगवान राम कह रहे हैं ये मानव शरीर नहीं,
कहते ये साधन धाम, केवल इसी शरीर से ही हम भगवान की भक्ति कर सकते हैं। 84 लाख जन्म में केवल एक ही जीवा दिए हैं, जिस जीवा से भगवान के नाम ले सकते हैं। केवल 2 ही हाथ दिए हैं, जिसको द्वारा ठाकुर को सेवा कर सकते हैं। केवल 2 ही आंख दिए हैं, जिसको द्वारा ठाकुर को दर्शन कर सकते हैं। केवल 2 ही कान मिला, जिसको द्वारा प्रभु की कथा सुन सकते हैं। 2 ही पैर मिला, जो घर से यहाँ तक आप सत्संग में आए हो। इसलिए भगवान राम कह दिए, ये मानव शरीर नहीं, ये साधन का धाम है ये मानव शरीर। कत मोक्ष करे द्वारा, ये मानव शरीर नहीं, ये मुक्ति की दरवाजा पर हम खड़े हुए हैं। ये 84 लाख जन्म भ्रमण करते करते हैं। इसलिए अगर मानव शरीर मिलेगा, साधु संग मिलेगा, ये ज्ञान होगा तुम्हें जीवन में भक्ति करनी चाहिए। अगर पत्नी अगर सेमिनार में आई, कथा में आई, अगर पत्नी अगर ये कथा को सुनी, तेरी पत्नी क्या करेगी? फिर समय को बर्बाद नहीं करेगी, गले में कंठी पहनेगा, तिलक लगाएगी, फिर माला लेकर के एक बार हाथ उठा करके बोलो, बोलो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम, फिर जोर से बोलो, बोलो हरे कृष्ण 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 हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। अगर पत्नी अगर कथा सुनेंगे तो भजन करेगी, समय को बर्बाद नहीं करेगी, उल्टा पुल्टा पिक्चर नहीं देखेगी, गंदे रास्ता पर नहीं जाएगी, क्योंकि पता चला ये जीवन दुर्लभ है, ये जीवन पाकर भक्ति करनी चाहिए। अगर पति में सत्संग में पति अगर नहीं आया तो पति क्या बोलेगा? बोले किसी बाबा का चक्कर में तो पड़ गई, पहले तो बोलती थी थोड़ा सिनेमा में घुमाने ले चलो, चलो थोड़ा घूम करके आएगी, अभी जब देखते हो गीता लेकर बैठ जाती हो, हाँ भागवत लेकर बैठ जाती हो, माला लेकर बैठ जाती हो, वो परेशानी होगा। अगर केवल पति अगर अकेले आए कथा सुनने के लिए, उसको ऊपर में भी ये रंग चढ़ेगी, और रंग चढ़ेगी तो वो भी भगवान की भक्ति करना शुरू करेगा, ये जीवन को बर्बाद नहीं करेगा। समय मिलेगा तो उनको पता है ये मानव शरीर का जो एक एक जो श्वास है, मानव शरीर का जो एक एक जो श्वास है, ये मानव शरीर नहीं, ये कोहिनूर हीरे हम भगवान दिए, ये कोहिनूर हीरे हमें दिए ये मानव शरीर, ये मानव शरीर नहीं, जिसको कृष्ण भी कहते हैं लब्ध्वा सुदुर्लभमिदं बहुसंभवान्ति। उद्धव जी को कहते हैं उद्धव ये मानव शरीर दुर्लभ नहीं, लब्ध्वा सुदुर्लभम, बड़ी कष्ट से ये मानव शरीर मिला है, बड़ी कष्ट से। फिर पति अगर कथा में आएगा उसको ये बात पता चलेगा, फिर पति क्या करेगा? वो भी इधर उधर समय बर्बाद नहीं करके भगवान की भजन भक्ति करेगा। अगर पत्नी नहीं आएगी फिर पति को तंग करेगा, बल्कि किसी बाबा का चक्कर में पड़ गए हो, पहले तो घुमाने ले जाते थे, थोड़ी बैठ करके मीठे मीठे बात करते थे, हाँ अभी जब देखो गीता भागवत माला लेकर बैठ जाते, फिर वो पत्नी भी तुम भजन करने नहीं देगी। लेकिन ये ब्रह्मा शिक्षा देते हैं अकेले कथा में मत जाओ, शंकर भी शिक्षा देते अकेले कथा में मत जाओ, पत्नी को लेकर के जाओ। इसलिए देवता लोग भी यही शिक्षा देते हैं, जब देवता लोग आते हैं वो अकेले कथा सुनने नहीं, वो देवियों को साथ में कथा सुनने के लिए आती हैं। शिक्षा देते हैं कथा सुनने अकेले मत जाओ, देवियां आए ना देवता को लेकर के आओ, अगर देवता आए ना देवियों के साथ में लेकर के आओ, फिर क्या होगा? दोनों को जो गाड़ी है ना फिर बढ़िया से चलेगी, फिर दोनों पति पत्नी बोलेंगे भैया जल्दी जल्दी तैयारी हो, भागवत कथा हो रही है, सत्संग हो रहे हैं, जल्दी जल्दी तैयारी हो, चलो जल्दी जल्दी चलते हैं कथा में, फिर संसार भी बढ़िया से चलेगा। हाँ आपका घर गृहस्थी है ना, बहुत अच्छे तरह से आपका घर गृहस्थी चलेगी। अगर दोनों प्रभु की भजन करोगे, गलत रास्ता पर नहीं जाओगे, बच्चे भी गलत रास्ता पर नहीं जाएंगे। जिस घर में प्रभु की कीर्तन भजन हो वो घर नहीं कदो साक्षात गोलोक वृंदावन बन जाता है। जिस घर में प्रभु की कथा कीर्तन हो, हमारे भक्त विनोद ठाकुर कहते हैं जे दिन गृह भजन देखी गृहते गोलोक भाई,
जिस घर में प्रभु की कथा कीर्तन हो, बोले घर घर नहीं वही सख्यात वृंदावन, वही वैकुंठ बन जाता है जिस घर में प्रभु की भजन कीर्तन हो। अगर भजन कीर्तन नहीं हो तो फिर वो घर नहीं है, वो घर नहीं फिर वो स्मशान भूमि बन जाती है। कोई दारू पिएगा, कोई मांस खाएगा, कोई गंदी गंदी उल्टा पुलटा चीज देखेगा, ये है ये दारू पी करके आएगा, वो दारू पी करके आएगा, दोनों में लड़ाई होगी, झगड़ा होगी, फिर घर घर नहीं रह जाएगी तुम्हारी। इसलिए सत्संग में आए तो दोनों कथा सुनने के लिए, पति पत्नी दोनों की कथा सुनने के लिए आनी चाहिए। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी कहते हैं कि जो भगवत कथा, जो हरि कीर्तन, ये स्वर्ग में भी नहीं, ये कैलाश में भी नहीं, ये ब्रह्मलोक में भी नहीं। कहते ब्रह्मलोक की बात छोड़ दो, बोले वैकुंठ नास्ते अमरसा, कहते वैकुंठ में भी भगवत चर्चा नहीं। इसलिए जिस समय भगवान राम अभी मर्त्य जगत छोड़ करके अपना दिव्य सांकेत धाम में जाना चाह रहे हैं, देखा सारा दुनिया सारे अयोध्या वासी तैयारी वो जाने के लिए प्रभु के धाम में, लेकिन देखा एक व्यक्ति है नहीं वहां पर। कौन नहीं वहां पर? बोले श्री हनुमान जी वहां पर नहीं। बोले भैया हनुमान जी कहां गए? इसलिए कहते हैं ना, दुनिया चले ना श्री राम के बिना, राम जी चले ना हनुमान के बिना, दुनिया चले ना श्री राम के बिना, राम जी चले ना हनुमान के बिना, दुनिया चले ना श्री राम के बिना, राम जी चले ना हनुमान के बिना, भक्ति मिले ना श्री हनुमान के बिना, भक्ति मिले ना श्री राम के बिना। इसलिए अरे भैया हनुमान जी कहाँ है? सारा दुनिया यहाँ पर हनुमान है नहीं। प्रभु राम ने हनुमान जी को ढूंढे, ढूंढते ढूंढते देखा हनुमान जी एक कोठे में बैठे करके, बोले रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीता राम, जय रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीता राम, जय रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम, जय रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। श्री हनुमान जी भगवान के नाम जप कर रहे थे। भगवान राम ने पूछा हनुमान जी, संपूर्ण अयोध्यावासी तैयारी बैठे हैं सांकेत धाम जाने के लिए, तू नहीं जाओगी? देखो हनुमान जी क्या कहते हैं, बड़ा कीमती बात बताए। बोले प्रभु क्या आपका वो दिव्य सांकेत धाम में तुम्हारी कथा सुनने को मिलेगी? हनुमान जी ने कहा, हनुमान जी जब मैं वहीं पर साक्षात रूप में हूं, जब वहां मैं स्वयं साक्षात रूप में, फिर कथा की क्या जरूरत है? हनुमान जी कहते प्रभु जहां पर आप हो सकता है तुम्हारी कथा नहीं हो, लेकिन जहां पर तुम्हारी कथा हो आप 100% आप वहीं पर ही हो। इसलिए इसी मर्त्य जगत में भगवत कथा है, इसी मर्त्य जगत में। बोले हनुमान जी फिर कब आओगे तुम? बोले प्रभु जब तक ये दुनिया में तुम्हारी कथा रहेगी तब तक मैं नहीं आऊंगा। जब देखूंगा कि दुनिया में तुम्हारी कथा ही खत्म हो गई, ये सत्संग खत्म हो गया, फिर आपका नित्य धाम में मैं चलाऊंगा। इसलिए देखो जो व्यक्ति ये सत्संग में आए हो, प्रभु की कथा में आए हो, देखो कितने सौभाग्यवान। देवताओं को कथा सुनने के लिए देवलोक त्याग देना पड़ा, ब्रह्मा जी को कथा सुनने के लिए ब्रह्मलोक त्याग देना पड़ा, शंकर जी को कथा सुनने के लिए कैलाश त्याग देना पड़ा, गरुड़ जी को कथा सुनने के लिए बोले गयो गरुड़ जहां बसई भुसुंडा, राम चरण अति भक्ति अखंडा। गरुड़ जी वैकुंठ छोड़ करके, हनुमान जी वैकुंठ छोड़ करके सी मर्त्य जगत में कथा सुनने के लिए आते हैं, इनको ये सब चीज छोड़ना पड़ा। लेकिन ये स्थान का नंबर रोटोड्रम है क्या? राइस बैग। राइस बैग आप लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा, आपको कुछ भी छोड़ना नहीं पड़ा, ये कथा रूपी गंगा स्वयं बहते बहते आपके घर के सामने आ गया।
और हम अपना घर में बैठ बैठ करके ये तथापि गंगा में हमने स्नान कर लिया। इसका मतलब है हम लोग स्वर्ग लोक से भी, ब्रह्म लोक से भी, कैलाश लोक से भी, वैकुंठ लोक से भी हम ज्यादा पुण्यात्मा है। सौभाग्यवान जो आज हमें ये प्रभु की कथा और ये सत्संग हमें प्राप्त हो रही है, इसलिए हम लोग बड़े भाग्यवान हैं, बड़े भाग्यवान हैं, ठीक है ना। इसलिए अभी प्रश्न है भैया, सारे शास्त्र में कहीं भी सुनना, हर जगह शास्त्र में ये साधु संग सत्संग की महिमा, इसलिए गोस्वामी जी कहते हैं बिनु सत्संग विवेक ना होई, राम कृपा बिनु सुलभ नाश होई। जब भगवान की कृपा नहीं हो तब तक साधु संग नहीं मिलता है, हैं? और जब तक साधु संग नहीं होता है तब तक जीव का ज्ञान भी नहीं होता है। भैया ये साधु संग की इतने महिमा क्यों, हर शास्त्र में साधु संग साधु संग, इसलिए संतन के कबीरा भी कहते संतन के संग लागी रे तेरी अच्छी बनेगी, अच्छी बनेगी तेरी बिगड़ी बनेगी, बिगड़ी बनेगी तेरी किस्मत जगेगी। हर शास्त्र में ये साधु संग साधु संग साधु संग कहते कारण क्या है, बोले इसका कारण है आपके भी छोटी सी स्टोरी सुना था, हाँ ये स्टोरी के द्वारा समझो। बल्कि एक समय कोई एक राजा था, कहते वो राजा के कोई संतान नहीं, राजा बड़ा दुखी है, बड़े कष्ट से राजा को एक बेटा जन्म हुआ। अभी राजा की आनंद की सीमा नहीं, मेरे घर में लाला है और बेटा है और, लेकिन वो जो बेटा छोटा था उसी समय में किस दुष्ट लोगों ने, डाकुओं ने बच्चों को किडनैप कर लिया। अभी राजा तो बड़ा दुखी है, बेटा नहीं था, भगवत इच्छा से कि बेटा हुआ तो बेटा बचपन से ही किडनैप हो गया, बड़ा दुखी राजा। एक दिन राज दरबार में एक बहुत बड़ा कोई साधु आया, साधु ने पूछा महाराज सब कुशल मंगल है ना, बोले क्या कुशल मंगल महाराज, हम तो बड़े दुखी है, भगवत इच्छा से कि संतान हुआ वो संतान भी कहीं किडनैप हो गया है। लेकिन वो संत तो बड़े पहुंचे हुए थे, बहुत बड़े संत थे, बोले मैं देखता हूँ तुम्हारे बेटा ठीक ठाक है कि नहीं। तो उन्होंने ध्यान लगाया, ध्यान में उन्होंने सब कुछ देख लिया, बोले तेरे बेटा ठीक ठाक है, बोले अभी जिंदा है, बोले अभी जिंदा भी है और ठीक ठाक भी है, बोले बताओ वो बेटा कहाँ पर, अभी अभी मैं उसको ले आता हूँ। बोले महाराज जी बीच में एक गड़बड़ी भी हो गई। बोले क्या गड़बड़ी, बोले जब वो बच्चे को डाकुओं ने उसको उठा करके ले गए थे वो बच्चा था, उसको ज्ञान नहीं था, वो बच्चा भी बड़ा हो गया, लेकिन वो जो गुंडा वो डाकू लोग थे वो कह रहे हैं हम ही तेरा पिता है, और जो छोटी सी झोपड़ी घर है कहते तेरा यही घर है और हम तुम्हारे पिता माता, वो पूरा के पूरा आपको भूल गया है, अगर उसको ला भी ले भी आओगे वो आपको मानेगा नहीं, है तुम्हारे पिता माता है। बोले फिर, बोले अगर आप बोलोगे पहले वो बच्चे को मैं समझाता हूँ तुम है कौन, तेरे असली पिता माता कौन है, तेरे असली घर कहाँ है, अगर ये बात वो समझ जाएगा ना फिर आप बच्चे को ले आओ। बोले बाबा आपका तो बड़ी कृपा होगी। तब वो साधु गए, वो बच्चे को अकेला देखा, बोला बोले इधर आ, बोले तेरे घर कहाँ है, वो छोटी सी झोपड़ी थी, बोले ये मेरे घर है, बोले तेरे पिता माता कौन है, वो जो गुंडे लोग थे चोर थे, बोले ये सब के सब मेरे पिता माता है। बोले बेटा तेरे को एक असली बात बता रहा हूँ ध्यान देकर सुन, बोले ये तेरे घर भी नहीं और ये तेरे कोई पिता माता भी नहीं है। बोले आप क्या बता रहे हो, मैं जन्म से यही देख रहा हूँ, बोले इसलिए तो मैं तेरे को समझा रहा हूँ ये तेरे घर भी नहीं ये तेरे पिता माता भी नहीं। बोले फिर, बोले तेरे जो घर है ना राजमहल का घर है, ये देश का जो राजा रानी है ये तेरे पिता माता है, और एक दिन ये संपूर्ण देश का तू राजा हो। बोले फिर, बोले जब तू छोटा बच्चा था ना ये डाकू और ये गुंडे लोगों ने पैसा के लोग से तेरे को किडनैप किए है, तेरे को किडनैप किए है और ये छोटे से घर में तुम रह रहे हो, तेरे को रोटी के हैं रोटी भी नहीं मिलता खाने के लिए और बड़े बड़े दुख कष्ट उठा रहे हो। बोले देख बच्चा
पिता माता की चेहरा से तुम्हारा चेहरा मिलता है। अभी तुम्हारे चेहरा को राजा रानी को साथ में मिला करके देखो, और जिसको तुम पिता माता कहते हुए गुंडे चोरों को, इनको साथ में अपना चेहरा मिला करके देखो, किसको साथ में तुम्हारा चेहरा मिलता है। अभी तक तो उसको दिमाग में ये बात कभी आई नहीं, उसने अभी उसको याद आया। सचमुच से उसका देखा बड़े लंबे चौड़े एकदम गोरे बड़े सुंदर है, एकदम राजा रानी को साथ में उसका चेहरा मिलता है, जिसको जो गुंडे लोग थे उनको साथ में उसका कोई चेहरा ही नहीं मिलता। भले आप तो सही बता रहे हो, आप तो सही बता रहे हो। बोले बेटा जब तू छोटा बच्चा था ना, इन लोगों ने किडनैप तेरे को करके ले आए और तेरे को यहाँ पर रखे, एक दिन ये देश का तू राजा बनोगे और राज महल तेरा घर है, रोज 56 भोग और 36 व्यंजन तुम खाने वाले हो, अभी तेरे को नसीब में रोटी भी नहीं मिल रहा है तेरे को। बोले घर में जाओगे, घर में जाओगे आप लोग, अपने घर में जाओगे? बोले हाँ मैं तो जाना चाहता हूँ। बोले ठीक है, मैं राजा को ये बात समझाता हूँ। फिर राजा को जा करके बताए, तेरे बच्चे को मैंने सब कुछ समझा दिया, जाओ अमुक स्थान पर ये गुंडों को बीच में, चोरों को बीच में बच्चा तुम्हारी एकदम पुलिस फोर्स लेकर के जाओ, घेराव करो और अपना बच्चे को वहां से उठा करके ले आओ। जब वहां से उसने सारे गुंडे को मार करके जेल में बंद करवा दिया और अपना बच्चे को जब घर में ले आए ना, देखा है राजमहल मेरा घर है, राजा रानी मेरे पिता माता, एक दिन देश का मैं राजा बनने वाला हूँ। 56 भोग 36 व्यंजन रोज खाने वाला था, लेकिन मेरे को नसीब में रोटी तक भी नहीं मिलती थी। बस अभी सबके सब खुश हो गए। देखो ये चीज को समझो, क्यों हर शास्त्र में बताया साधु संगत, साधु संगत सर्व शास्त्र का, क्यों हर शास्त्र में कहते हैं बिनु सत्संग विवेक ना होई, सत्संग करो सत्संग करो, क्यों? कारण यही है। हम कौन है आप लोग बताओ, हम कौन है? वेद कहता है अमृतस्य पुत्रा, वेद कहता है हम अमृत के पुत्र हैं, जिसको कृष्ण गीता में कहते हैं तुमैव माता च पिता तुमैव, उसके बाद में तुमैव बंधुस्स सखा तुमैव, तुमैव विद्या द्रविणा तुमैव, तुमैव सर्वं मम देव देव। इसलिए कृष्ण गीता में कहते हैं हे अर्जुन, पिता अहम अस्य जगत धाता माता पितामह, मैं सबका पिता माता भाई बंधु मैं हूं। हमारा घर कहां पर है? घर यहां हमारे घर नहीं है, हम रिफ्यूज होकर के आए हैं। एक समय आप लोग कहां के थे? इंडिया के, बिहार के थे, लेकिन वहां से किडनैप होकर के फिर आए सूरीनाम से, फिर सूरीनाम से फिर इधर आ गए हो, फिर सूरीनाम से फिर आप लोग इधर आ गए हो। बल्कि एक जन्म नहीं, हम कितने जन्म से घर बना रहे और छोड़ रहे, पकड़ रहे छोड़ रहे, पकड़ रहे छोड़ रहे, बल्कि एक जन्म से नहीं, अनंत करोड़ों जन्म से पकड़ रहे छोड़ रहे, पकड़ रहे छोड़ रहे। बोले भैया कब तक पकड़ोगे छोड़ोगे? बोले जब तक तुम अपना असली घर में नहीं पहुंच जाओगे, ब्याज टू गर्ड है, जब तक हम अपना घर में नहीं चले जाते हैं तब तक भैया पकड़ना छोड़ना होगा। बोले अपने घर कहाँ पर है? जिसको कृष्ण गीता में कहते हैं हे अर्जुन आप ब्रह्म भुवन लोकात् पुनरावर्ति न अर्जुन माम उपतो तु कौन्तेय पुनर्जन्म न लभते। इसलिए कृष्ण कहते हैं अर्जुन जब तक तुम मेरे पास में नहीं आ जाओगे, क्यों? तुम मेरे संतान हो। इसलिए हम सबके सब किसकी बच्चे हैं? ठाकुर जी के बच्चे हैं, अमृतस्य पुत्रा हैं, सबके सब हम भगवान की औलाद हैं, ठाकुर जी के हम औलाद हैं। इसलिए भगवान सच्चिदानंद स्वरूप है, हम भी जीवन में यही तीन चीज बचाते हैं, सत चीत और आनंद यही चाहते हैं। सत मतलब भगवान सत्य स्वरूप है। हाँ देखो कृष्ण कैसे नव किशोर नटवर है, कैसे यंग है, हम भी जगत में कोई कृष्ण सच सत स्वरूप है, हम भी जीवन में कोई मरना नहीं चाहते। भगवान ज्ञान स्वरूप है, हम भी एमए पीएचडी डॉक्टर इंजीनियर, हम भी ज्ञान चाहते हैं,
और भगवान आनंद स्वरूप है, हम भी जिंदगी भर इसी आनंद की खोज में है। जीवन में हमें आनंद मिले, लेकिन आनंद क्यों नहीं मिल रहा है? बोले अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। इसलिए जहाँ आनंद मिलनी चाहिए हम वहाँ नहीं ढूंढ करके हम इसी संसार में ढूंढ रहे हैं। शायद सुंदर किसी लड़की से शादी हो जाएगी तो शायद खुश हो जाएगी, शायद ज्यादा पैसा कमा लेंगे तो खुश हो जाएगी, शायद बच्चे जन्म दे देंगे तो खुश हो जाएगी। भैया रावण जैसे व्यक्ति को जब शांति नहीं मिला, बताओ जीवन में कितने पैसा तुम कमा लोगे, कितना पैसा जीवन में कमाओगे तुम? रावण के पास में सोने की लंका थी, हमारे पास में कितना सोना होगा? 1 किलो होगा, 2 किलो होगा, 5 किलो होगा, 10 किलो होगा? इससे तो ज्यादा तो तुम्हारे पास में नहीं होता है, इससे ज्यादा होगा 10 किलो से ना 20 किलो से। रावण का डाइनिंग रूम भी सोना, किचन रूम भी सोना, बाथरूम भी सोना, बेडरूम में सोना, पूरा सोना ही सोना ही है। पत्नी कैसे जानते हो? हम चाहते हैं शायद सुंदर किसी लड़का से शादी हो जाएगी ना, किसी सुंदर लड़की से शादी हो जाए, खुश हो जाएगी। उसकी पत्नी का नाम थी मंदोदरी। मंदोदरी का मतलब आपको पता है? मंदोदरी मतलब क्या होता है? मिस वर्ल्ड थी वो उसी समय। मंद मतलब होता है पतली, उदर मतलब होता है कमर, जिसकी कमर बहुत ही पतली थी वो विश्वकर्मा के बेटी थी। विश्वकर्मा ने सारी सुंदरता को दे देकर अपना बेटी को बना ली। जितने रावण ने जितने स्वर्ग से जहां जहां उसको मिली सुंदर सुंदर लड़कियां पकड़ पकड़ कर लाकर के शादी किया था। बेटा कैसे था? मेघनाथ इंद्रजीत, इंद्र को जो जय करने वाला, लेकिन चैन नहीं मिली, शांति नहीं मिली। बोले क्यों? बोले हरि विमुख कवि सुख नहीं पावा। कहते भगवान से विमुख होकर के अभी तक दुनिया में किसको सुख मिला ही नहीं किसी को, सबके सब लंका में बेचैन से रहते थे, लेकिन एक व्यक्ति केवल चैन से जी रहा था। बोले कौन था? कहते केवल विभीषण था, केवल जो चैन में जी रहा था। बोले क्यों? बोले कारण है भगवान की भक्ति करता था। इसलिए कहते अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, इसमें 3 बार आता है, अतः अतः ब्रह्म जिज्ञासा। अतः मतलब होता है जीवन में हम सब के सब सुख ढूंढते हैं, लेकिन सुख क्यों नहीं मिलता? बोले जहां ढूंढनी चाहिए तुम वहां नहीं ढूंढ करके गलत जगह पर ढूंढ रहे हो। कहां ढूंढ रहे? इसी संसार में। शायद शादी करके सुखी हो जाएगी, शायद बढ़िया नौकरी करके सुखी हो जाएगी, शायद बढ़िया दुकान मकान बना कर सुखी हो जाएगी। बोले भैया रावण को जब सुख नहीं मिला तेरे को क्या सुख मिलेगा? हाँ, अगर सुख ही पाना चाहते हो, ब्रह्म जिज्ञासा मतलब जब तक प्रभु की शरण में नहीं जाओगे, ये दुनिया में सारे संपत्ति को इकट्ठ करने पर भी शांति सुख तुम्हें नहीं मिलेगा, तुमको है शांति सुख तुमको नहीं मिलेगा। इसलिए साधु संघ की इसलिए महिमा है, ये साधु संघ से ही हमें पता चलता है हम कौन हैं, कहाँ से आए। जिसको हम पिताजी के पिता बोलते तो गए कहाँ? एक दिन हम भी संसार छोड़ना पड़ेगा, फिर ये दुनिया है क्या चीज? फिर हम जिसको अपना कहते हैं फिर क्यों एक एक कर चले जाते हैं? ये दुनिया क्यों सबसे अलग क्यों हमें होना पड़ता है? ये साधु संघ से ये बात पता चलता है, तुम्हें वह माता च पिता, तुम्हें वह और तुम्हें वह बंधु सखा तुम्हें वो। इसलिए ये पता चलता है भगवान ही हमारी पिता माता भाई बंधु भगवान ही है। जब तक उनकी शरण में नहीं जाएंगे तब तक हमें कभी शांति सुख मिल नहीं सकता है, ठीक है ना? हाँ, अभी प्रश्न है हम उनको प्राप्त कैसे करें, उनको पाए कैसे? एक उदाहरण देकर समझाए। जैसे आप इंडिया जाना चाहते हो, बताओ आपके पास में क्या क्या होनी चाहिए तब आप इंडिया जा सकते हो? बताओ तो पहला नंबर पासपोर्ट होनी चाहिए, दूसरी नंबर वीजा होनी चाहिए, और तीसरी नंबर तुम्हारे पास में टिकट होनी चाहिए। अगर ये 3 चीज होगा ना फिर आप इंडिया जा सकते हो, नहीं तो नहीं जा सकते हो। क्या देखो इसी साधारण दुनिया में तुम्हारे पास में 3 चीज हो तुम जा सकते हो। अगर तुम ठाकुर के पास में जाना चाहते हो हमारे पास फिर 3 चीज होनी चाहिए। बोले पहला नंबर क्या है? हमारे पास में पासपोर्ट होनी चाहिए। कहते भैया ये पासपोर्ट क्या है? बोले गले में तुलसी की कंठी होनी चाहिए। कहते ये पासपोर्ट है,
ये पासवर्ड है। इसलिए भागवत में जब महाराज जब दूतों को कहते बोले खबरदार जो मेरे भजन करते हैं ना उनको पास में फटकिए मत, जो मेरी भक्ति करते हैं उनको दूर से प्रणाम कर लेना। बोले पता कैसे चलेगा तुम्हारी भक्ति कोई करता नहीं करता? बोले उसमें तीन चिन्ह होगा उनको शरीर में। बोले ललाटे तिलकम नास्ति कंठ नास्ति त्रिकंठिका हृदय नास्ति गोविंद सनर ब्रह्मराक्षस। ये जम कह रहे हैं। बोले पहला नंबर गले में उसकी तुलसी की माला जरूर तुलसी की कंठी उठारण करते हैं। ये तुलसी कोई लकड़ी नहीं है, ये तुलसी कोई लकड़ी नहीं। इसलिए हमारे स्वामी महाराज जब वो अमेरिका में गए पहला बार प्रचार करने के लिए तो वहां पर बोले भैया गले में तुलसी की कंठी धारण करो। तो वो लोग बोले भैया हम कंठी क्यों धारण करेंगे, हमारे पास में बहुत सारी सोने चांदी हीरे जवाहरात, फिर ये कंठी क्यों पहनेंगे, ये लकड़ी क्यों पहनेंगे? बोले देखो ये लकड़ी नहीं है, है? ये तुलसी सख्यात ये माँ लक्ष्मी है, है? इसमें बहुत सारे मेडिसिन। तो उन्होंने वेद पुराण से उन्होंने बहुत सारे उन्होंने श्लोकों को उठा कर बहुत सारे श्लोकों को उन्होंने उठा उठा करके उन्होंने प्रमाण दिए। देखो ये जो तुलसी है ये साधारण वस्तु नहीं। जब उदाहरण दिए तब अमेरिका में साइंटिस्टों ने रिसर्च किया। बोले भैया ये हिंदू लोग देखना तुलसी वृक्ष है ना, हम उसको आरती उतारते हैं, तुलसी को हम परिक्रमा करते हैं, तुलसी को हम प्रणाम करते हैं। बोले भैया ये पेड़ है, ये पेड़ को ये हिंदू लोग पूजा क्यों करते हैं? जब अमेरिका में साइंटिस्टों ने रिसर्च करके देखा बोले पृथ्वी में सबसे ज्यादा अगर कहीं मेडिसिन है ये तुलसी वृक्ष है। मेरे को इधर पता नहीं हमारे भारत में ये दवा एक मिलता है उसका नाम तुलसी पावर, दुकान हर मेडिसिन शॉप में मिलेगा उसको, इतना बड़ा बोतल कहीं बड़ा बड़ा बोतल होता है। आप कभी अगर इधर मिले तो देखना खरीदी करके, बट इतना बड़ा पेपर मिलेगा उस पेपर को पढ़ करके देखना। बोले 200 बीमारी की जो मेडिसिन है तुलसी वृक्ष, 200 बीमारी की अगर रोज रोज कोई दो दो तुलसी पत्ता खाए ना कभी कैंसर टीबी जिंदगी में आपको नहीं होगी, कभी टीबी कैंसर जिंदगी में तुम्हें कभी नहीं होगी, इतने तुलसी वृक्ष में। इसलिए भगवान में जो भोग लगाते हैं ना उसमें तुलसी पत्ता देते हैं, वो भी साइंटिफिकल रीजन है। तुलसी पत्ता हम क्यों देते हैं वो भी साइंटिफिकल रीजन है। तुलसी पत्ता देने से जितने सारे गंदी बीमारी को नष्ट कर देता है, उसमें बड़ी बड़ी मेडिसिन है उसका अंदर भी। इसलिए जब गले में हम तुलसी कंठी धारण करते हैं, जब स्नान करेंगे इसका पानी सारा शरीर में जाएगा, कर शरीर का बीमारी को सारे निकाल देता है। और ये तुलसी लक्ष्मी, इधर पता नहीं हमारे भारत में नारायण को साथ में तुलसी की शादी करवाते हैं, तुलसी वृक्षों को नारायण से शादी कराते हैं। बोले क्यों? ये तुलसी वृक्ष ही साक्षात माँ लक्ष्मी। अगर गले में तुलसी कंठी हो कहते माँ लक्ष्मी की निवास हो गई तुम्हारी गले में। दूसरा कारण बताए ये तुलसी वृक्ष में भगवान जब ये दुनिया छोड़ करके गए ये तुलसी वृक्ष में अपनी आप को रख करके जा गए। इसलिए हम कहते ना वृंदावन चलो। बोले क्यों? बोले वृंदावन में बांके भी है। इसका मतलब क्या? बोले वृंदा मतलब तुलसी, वन मतलब जहां तुलसी का वन वहीं पर भगवान। इसलिए जिनके घर में ये तुलसी की वृक्ष है ना जरूर सबके घर में तुलसी वृक्ष होनी चाहिए। जिसके घर में तुलसी वृक्ष होगा उसका जो वातावरण जितना दूर तक फैलेगा कोई बीमारी नहीं पड़ेगी, उसके घर में लक्ष्मी की निवास होगी, उसके घर में भगवान की निवास होगी। इसलिए तुलसी में लक्ष्मी नारायण की निवास। अगर गले में तुलसी कंठी मतलब क्या हो गया? लक्ष्मी नारायण दोनों का निवास हो गया गले में। हाँ देखो हम इसको गले में क्यों धारण करते हैं, ये कंठ में क्यों धारण करते हैं? इसलिए तुलसी को कंठी बताया, कंठी मतलब इसको कंठ में धारण करो। देखो उसमें कितना बड़ा साइंस है। हमारे भारत में जैसे बच्चों को जब ताबीज है, ताबीज जानते हो अंग्रेजी में क्या बोलते हैं ताबीज को, जो गले में अमलेट। इसलिए जब गले में कहा बच्चों को ताबीज धारण कराते हैं, बोले गले में मुसलमानों को देखना क्रस पहनते, क्रिश्चियन
क्रॉस पहन तो कोई भी धर्म में गले को खाली मत रखो, कुछ ना कुछ पहनो गले में। इसलिए जब हम गले में ये तुलसी कंठी धारण करते हैं, इसमें सारे मेडिसिन हो गया, लक्ष्मी और नारायण की निवास हो गया। इसलिए अंदर में जब कोई गंदी चीज प्रवेश करता है वो इधर से कंठ से है? इधर से प्रवेश करता है। इसलिए अगर गले में कंठी धारण करोगे आपका शरीर में कोई भी गंदी चीज प्रवेश नहीं करेगी, ये आपको प्रोटेक्ट करेगा है। और उसका जो सबसे बढ़िया कारण बताए, जब महाराज बोले आपको यहाँ पर तो सूरीनाम से आए होंगे आप लोग, सूरीनाम से आए ना, सूरीनाम में कुछ दिन थे ही नहीं, वहां पर देखना हमारे भारत में भी जब महाराज कहते हैं बोले दो तरह का कुत्ते होते हैं, कहते एक पालतू कुत्ता और एक फालतू कुत्ता, समझते हो, एक पालतू कुत्ता और एक फालतू कुत्ता। कहते जो पालतू कुत्ते हैं उनकी गले में पट्टा बंधा हुआ रहता है, देखना पट्टा बंधा हुआ रहता है, है? इसके पता चलता है कि किसी घर की कुत्ते है। और जो फालतू कुत्ते बिना पट्टे के जो रोड रोड में घूमते हैं, देखना पालतू को तो कोई मारते नहीं और फालतू को कोई छोड़ते नहीं, समझते कि जी, पालतू को कोई मारेंगे नहीं और फालतू को कोई छोड़ेंगे नहीं। अगर गले में अगर हमारी तुलसी कंठी है, हम ठाकुर जी के पालतू हैं, ठाकुर जी की पालतू ठाकुर जी को, इसलिए हमें फालतू नहीं बननी चाहिए। क्या बननी चाहिए? ठाकुर जी की पालतू, भगवान की पालतू। इसलिए गले में तुलसी कंठी होगा ना, कभी भी जंतु तो आपको दूर से देख करके आपको प्रणाम कर लेगा, भैया भगवान की शरण ली है, इनको तरफ में आंख उठा करके मत देखा करो, इनके तरफ में कभी देखेंगे नहीं जंतु। इसलिए गले में तुलसी कंठी हमारी होनी चाहिए। कभी पहला नंबर पासपोर्ट है, दूसरा नंबर है कहते भीजा, कहते भीजा क्या है, कहते जो तिलक धारण करते हैं ना ये हमारे भीजा है, ये तिलक का बड़ी महत्व, अब लोग तो सब धारण कर गए। देखना घर में जब कोई ब्राह्मण पूजा कराने आएगा वो सबसे पहले तिलक लगाएगा, उसको बाद में फिर पूजा करना है, बगैर तिलक के पूजा नहीं करवाता है, है? हमारे भारत में जैसे कोई जूठा के लिए जाता है, कोई बढ़िया बिजनेस के लिए कोई जाएगा उसको तिलक लगा कर भेजते हैं, बोले क्यों, ये विजय का लक्षण है, अगर किसी काम में जाओ वो काम तुम्हारी जरूर बन जाएगा। इसलिए आप देखो कृष्ण को देखो तिलक लगाए, आप भगवान राम को देखो तिलक है, भगवान हनुमान जी को देखो तिलक है, नारायण को देखना तिलक धारण की। कहते भगवान भी देखो, बाबा को देखो इधर देखो, बाबा जी को देखो इधर देखो, सबके सब देखो बाबा जी को तिलक तिलक लगाए कि नहीं, देखो देख रहे हैं, हाँ ये तिलक की बड़ी महत्व है, ये तिलक की। कहते ये तिलक धारण करने से भगवान हमें अपने आप ग्रहण कर लेते हैं, अपने आप ठाकुर जी ग्रहण कर लेते हैं, हाँ। इसलिए हमारे भारत में ना कहते हैं आओ मेरी सखिया मुझे मेहंदी लगा दो, मुझे श्याम सुंदर की दुल्हन बना दो, जिसकी गले में कंठी और तिलक है ना, बस बना दे ठाकुर आपको, ठाकुर जी का आप दुल्हन बन गए हो, ठाकुर जी का आप गोपी बन गए हो, ठाकुर जी को सामने आते ही ना ठाकुर जी आपका अपने आप ग्रहण कर ले, अपने आप बोलने का जरूरत नहीं, ठाकुर तुम मेरे हो मैं तेरा हूँ बोलने का जरूरत नहीं, केवल तुम्हारी गले में कंठी अगर तिलक हो गया ठाकुर तुम्हें अपने आप स्वीकार कर लेगी जो मेरे हैं। हाँ, और जो तीसरी नंबर की सबसे महत्व है, विजय प्रभु कहते हैं जैसे आप लोग ऑफिस में काम करने के लिए जाते हो सकता है ऑफिस में अलाव नहीं हो, कद क्या लगा करके आप उसको थोड़ी सी हल्का से ले लेना, ज्यादा डीप रूप में नहीं ले करके उसको थोड़ी सी हल्का रूप में ले लेना, थोड़ी हल्का रूप में लेकर के लेकिन लगानी चाहिए। ये गोपियों की चरण थोड़ी है, ये नारद जी वृंदावन से उसको सर पर रख करके उसको लेकर द्वारका गए थे, हाँ वहीं से भगवान स्नान किया कृष्णा, भगवान की सर दर्द बुखार सही हुआ। संसार में भी हमारा बड़ा टेंशन है, कर तिलक लगाओ तो सारे सर दर्द तुम्हारी खत्म हो जाएगी, इसलिए और भगवान हमें स्वीकार कर लेते हैं, हल्का रूप में लेकर के तिलक लगाओ, तिलक की बड़ी महत्व। हम 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 जगह लगाते हैं, और ये तिलक का सब अलग अलग नाम है, ये तिलक का नाम ललाट के सिवाय नम उदर नारायण,
बख्य माधव कंठे गोविंद दक्षिण पाक से विष्णव मधुसूदन ऋषिकेश बाम पाक से भावनाय धराय ऋषिकेश पद्मनाभ वासुदेव हैं ऐसे दामोदर ये बारह जगह पर भगवान की निवास हो जाता है। ठाकुर जी ये माँ यशोदा कृष्ण को रोज रोज लगाए करते थे भगवान को लगाते थे। अगर ये तिलक लगा कर अब कहीं गए ना समझो आज तुम्हारे जीवन में बहुत बड़ी कोई अनहोनी एक्सीडेंट है लेकिन अगर ये तिलक लगा कर जाओगे आपको नहीं होगा भगवान का आप रक्षा करेंगे। क्यों भगवान आपका पूर्ण शरीर में भगवान की निवास हो गया ठाकुर जी आपको प्रोटेक्ट करते हैं तिलक रूप में बड़ी महिमा तिलक की। और जो तीसरा नंबर है टिकट बोले टिकट क्या है बोले भगवान के नाम इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कलिजुग के बलना मा आधारा कलिजुग के बलना मा आधारा सुमीरी सुमीरी नर उतर ही पारा कलियुग के बलना मा आधारा। इसलिए भगवान कलियुग में सबसे सरल उपाय रखे ज्यादा कोई परिश्रम की जरूरत नहीं हाथ में जो करो ठाकुर को सेवा मान करके करो और मुंह में ठाकुर जी का नाम लो हाथ में काम और मुंह में भगवान की नाम। हाँ इसलिए ये सारे शास्त्र का जो निचोड़ है भगवान का नाम है, है? इसलिए हमारे भारत में आप लोग तो भारत से आए हो सूरीनाम में रहे होंगे अब देखना जब किसी व्यक्ति का शरीर छोड़ जाती है जब चार व्यक्ति कंधे पर ले जाते हैं मेरे को पता नहीं सूरीनाम में क्या होता नहीं होता होते हैं हमारे भारत में जब कंधे पर चार व्यक्ति ले जाते हैं यही बोलते हैं राम नाम सत्य है गोपाल नाम सत्य है सत्य बोल गत्य है सब कोई बात झूठा है। बोल बेटा जितने जीवन में भगवान का नाम ग्रहण किया है राम का नाम कृष्ण का नाम लिया है केवल तुम्हारे साथ में वही जा रहा है और जीवन में जो कुछ किए हो सब तुमने झूठे में बिताया यहाँ के सुई धागा भी साथ में जा रही है केवल जितने प्रभु का भजन किया केवल वही जा रहा है। इसलिए अंतिम जो वस्तु है पास टिकट होनी चाहिए टिकट है भगवान की नाम। देखो जब मैंने पिछली बार आया था आपको मैंने एक सुंदर स्टोरी सुनाया था मैंने वो स्टोरी सुना करके ना ये कथा को हम विश्राम कर देंगे ठीक है ना। अब ये स्टोरी को सुन लो अब भी सुनना अच्छे तरह से इस स्टोरी को सुन लो क्योंकि मैंने इस स्टोरी से आप सोच नहीं सकते इतने लोगों को मैं इंडिया में परिवर्तन किया मैं इंडिया में भागवत कथा करता हूँ वहाँ पर तो बहुत भक्त आते हैं कथा हजार हजार लोग वहाँ कथा सुनने के लिए आते हैं मैंने इसी स्टोरी से इतने लोगों को मैंने बदला इतने लोगों को हृदय को परिवर्तन किया आप सोच भी नहीं सकते हो। इसलिए आप भी ये स्टोरी को अच्छे तरह से सुनो और अच्छे तरह से उसको याद कर लेना ठीक है ना। ये स्टोरी को याद करना आप किसी को भी सुनाओगे उनका हृदय भी भगवान के भजन में लग जाएगा इसलिए एकदम अच्छे तरह से केयरफुली होकर ये स्टोरी को सुना। और ये स्टोरी सुनाने का बाद मैं आपको पूछूंगा आपको मैं पूछूंगा कौन ये स्टोरी मेरे को दो बार सुना सकता है ठीक है ना। ऐसे सुना जैसे सुनाने का बाद मेरे को दो बार सुना सकते हो ठीक है। हाँ बोले कोई एक राजा था कहते वो राजा के चार रानियां थी कितना रानियां थी चार जो सबसे बड़ी रानी थी राजा उसको जीवन में सबसे ज्यादा प्रेम करता था और उसकी मन पसंद चीज को दे देकर उसको खुश करता था जिस समय जो चीज मांगे भले ही उसको कुछ क्यों करना नहीं पड़े ला कर उसको देना ही नहीं तो नाराज हो जाएगी। इसलिए ये बड़ी रानी थी जो दूसरी रानी थी कहते ये चार रानियों में देखने में सबसे सुंदर थी इसलिए राजा जब अपना नगर घूमने जाता था इसको बड़ी सुंदर साड़ी पहना करके अलंकार पहना देता था और रथ में बैठा लेता था अपना पास में हर व्यक्ति चाहते ना हमारा बीवी सुंदरी हो इसलिए वो सबसे सुंदरी थी इसलिए उसको पास में बैठा करके हाँ दुनिया को दिखाया करता था देखो मेरी जो बीवी है कितने सुंदरी है कितने प्यारी है। अभी राजा की जो तीसरी नंबर की रानी थी
वो बड़ी बात को मीठा मीठा बना बना करके बोलती थी, बड़ी मीठी बोलनी थी उसकी है। जब राजा अपना महल में आता था वो तीसरी रानी के पास बैठता था और वो जो बात मीठी मीठी बना बना करके बोलती थी उसको सुनता था और बड़े खुश होता था। और मन की बात और किसी को नहीं, ये तीसरी नंबर रानी को मन की बात बोलता था। राजा का जो चौथी नंबर की रानी थी हे तो बड़ी प्यारी बड़ी सुंदरी, लेकिन जब से उसने घर में उसको शादी करके लाए तब से उसको कभी पूछे भी नहीं तेरे पास में साड़ी साबुन तेल है कि नहीं। उसको जैसे घर का कचरा होता है ना, हाँ मैला होता है, ऐसे उसको उसको डस्टबिन में जैसे फेंक देते हैं ऐसे उसको बड़ा राजा नेगलेक्ट करके रखता था। अभी राजा का अंतिम समय आया, मतलब मृत्यु का समय आया। राजा देखा मेरे चार चार रानियां हैं, इनसे प्रश्न करता हूँ कौन कहाँ तक मेरी साथ देती है। सबसे बड़ी रानी की नंबर आई, आप लोगों बताओ सबसे बड़ी रानी कौन थी, आप बोलो सबसे बड़ी रानी कौन। आपने इतने जल्दी भूल गए, अभी अभी मैंने बताया ना, अभी अभी मैंने बताया सबसे बड़ी रानी कौन थी, सबसे हाँ कौन थी, हाँ कौन बोलेगा बोलो सबसे बड़ी रानी कौन थी, अभी मैंने बताया ना कौन थी बड़ी रानी, बोलो जोर से बोलो, आप लोग कोई कथा नहीं सुन रहे हो, बताओ बड़ी रानी कौन थी। राजा जिसको जीवन में सबसे ज्यादा प्रेम करता था, जिसकी मन पसंद चीज को ला ला करके देता था, उसको खुश रखता था, ये सबसे बड़ी रानी थी। राजा उससे पूछा तू साथ में चलोगी, तेरे को तो सबसे ज्यादा प्रेम करता था, जो मांगती थी वही ला करके देता था, साथ में चलोगी, लेकिन वो सबसे ज्यादा धोखे देने वाली बीवी थी। बोले तेरे साथ में मैं एक कदम भी नहीं चलूंगी। बोले क्यों, तेरे लिए मैंने जो इतना की, बोले तेरा कर्तव्य था, बोले तेरी, बोले मेरी कोई कर्तव्य तेरी प्रति नहीं। राजा को तो बड़ा ठेस पहुंचा, बड़ा दुख मिला। मैं तो सोच रहा था इसको सबसे ज्यादा प्रेम कर रही हूँ, ये साथ साथ देगी, ये तो सबसे ज्यादा धोखे यही करने के लिए। अभी दूसरी नंबर से पूछी, दूसरी नंबर कौन थी, हाँ अभी आंसर दे रहे हो, इसलिए जो सबसे सुंदर थी, राजा जिसको दुनिया में दिखाया करता था, देखो ये मेरी पत्नी कितने रानी कितने सुंदर है। बोले तू साथ में चलोगी, बोले चलूंगी क्या, मैं देख रही हूँ तू कब मरोगे, मैं दूसरे से शादी करूंगी। बोले दूसरे से शादी क्यों करोगी, बोले देख मैं कितने सुंदरी। बोलो हे तो तू बड़ी सुंदरी, बोले मैं जहां जाऊंगी वही मेरे को पसंद कर लेगा, मैं तो दूसरे से शादी कर लूंगी, तेरे साथ में नहीं जाऊंगी। राजा को और भी दुख मिला, बोले उससे भी तो अंगुल ऊंचे निकली से। अभी उसने तीसरी रानी से पूछा, तीसरी रानी कौन थी, कौन थी तीसरी रानी, जिसका मीठा मीठा बात सुनता था, मन की बात बोलता था है, और मीठा मीठा बोली सुनकर के बड़े खुश होता था। बोले तू चलोगी, बोले हाँ चलोगी, वो थोड़ी अच्छी नहीं गई, बोले चलोगी लेकिन दरवाजा तक चलोगी। बोले दरवाजा तक चलना कोई चलना है, बोले अगर ज्यादा बोलोगे ना दरवाजा से चार कदम तो आगे चल सकती हूँ लेकिन तेरे साथ नहीं चलूंगी। बोले भैया तुम भी किसी काम के नहीं, घर से दरवाजा तक चार कदम चलना सो कोई थोड़ी चलना कहते हैं। बोले भैया तू भी किसी काम के नहीं बेकार तू जा। अभी चौथी नंबर आई, चौथी नंबर कौन थी, चौथी नंबर कौन थी बोला। राजा जिसको जीवन में सबसे ज्यादा नेगलेक्ट करके रखा था, ये बेकार किसी काम की नहीं है, हाँ कचड़े जैसे फेंक रखा था, लेकिन राजा जब उसको पूछा साथ में चलोगी, केवल वही जाने के लिए तैयार है। बोले राजा तेरे को दिल से मैं बहुत प्रेम करती हूँ, लेकिन दुख की बात है तुमने एक बार भी मेरे तरफ में झांक करके नहीं देखा, कभी तुमने पूछा भी नहीं तेरे पास में साड़ी साबुन तेल है कोलगेट है कि नहीं, कभी तुमने पूछा भी नहीं, भले तुमने जो कुछ मेरे लिए किया किया है, लेकिन तेरे को दिल से मैं बहुत प्रेम करती हूँ, तेरे साथ साथ में भी चलूंगी, सुखी में सुखी और दुखी में दुखी रहूंगी, तेरे जीवन तेरे साथ दूंगी। राजा को तो बड़ा आश्चर्य लगा,
जिनके लिए हमने जिंदगी भर किया वही जाने के लिए तैयार नहीं, जिसके लिए कुछ किया नहीं वही जाने के लिए तैयार। ये कथा जो है ना, ये हमारे जीवन की सच्चाई है। अब इसको ध्यान देकर सुनो, याद कर लेना ये कथा को। अब जिसको भी सुनाओगे ना उसका दिल परिवर्तन हो जाएगा, प्रभु की भजन में लग जाएगा। इस स्टोरी को याद कर लेना सबके सब, ठीक है। अब इसका मतलब को समझो। सबसे बड़ी रानी मतलब है, अभी हम जिसको सबसे ज्यादा प्रेम करते हैं, वो जिस समय में जिस चीज की मांग करती है, हमें जो कुछ क्यों नहीं करना पड़े ला कर उसको देते हैं, हैं? लेकिन अंतिम समय में जब उसे पूछे के साथ में चलने के लिए, लेकिन वो सबसे ज्यादा धोखे वही दे देंगे जिसको सबसे ज्यादा प्यार कर रहे हैं। कभी ये कौन है जिसको जीवन में सबसे ज्यादा प्रेम करते हैं? बताओ किसको प्रेम करते हो, बोलो किसको प्रेम करते हो, आप लोग बोलो, कौन बोलेगा हाथ उठाओ। सबसे ज्यादा प्रेम किसको करते हैं दुनिया में, किसको प्रेम करते हो हाथ उठाओ, कौन बोलेगा? हाँ, किसको प्रेम करते हो बताओ, किसको प्रेम करते हो? हाँ, कहते हम सबसे ज्यादा प्रेम करते हैं अपनी आप को, ये शरीर को प्रेम करते हैं, ये शरीर को प्रेम। ये जगत में प्रेम नहीं है, जगत में प्रेम नहीं है। इसलिए संत कहते हैं, बोलेंगे भैया आप कैसे हो, आप कैसे हो, जानते हो कब तक बोलेंगे कैसे हो? बोले जब तक जेब में पैसा हो, जब तक तुम्हारी जेब में हीरो हो ना, देखना बहुत सारे मित्र मिल जाएंगे, बिना कारण के कारण मित्र मिल जाएंगे। कहां से घुमा करके बोलेंगे भैया ये अमुक का अमुक का अमुक का अमुक लगता है, लेकिन जब हीरो खत्म हो जाए ना, देखना दूर से देख करके दूसरे रास्ते चले जाएंगे। फिर बोलेंगे जब जेब में पैसा ना, बोले आप कौन हो, आप कैसे, नहीं आप नहीं तुम, पहले बोलेंगे तो आप कैसे हो, लेकिन बाद में बोलेंगे तुम कौन हो, हम तुम्हें नहीं जानते। ये दुनिया इसलिए बताए, जगत में प्रेम नहीं है। जो प्रेम दिख रहा है ना, वो इसलिए प्रेम दिख रहा है चूंकि तुमसे अभी कुछ मिल रहा है, इसलिए ये प्रेम दिखता है। मिलना खत्म हो जाए, देखना सारे संबंध उस समय हम खत्म कर देते हैं। इसलिए संसार बड़ा स्वार्थ का जगत है, जगत में बड़े स्वार्थ का जगत ये है। इसलिए प्रश्न है, फिर हम किसको सबसे ज्यादा प्रेम करते हैं? अपने आप को, ये शरीर को। वो जिस समय जो चीज की मांग करती है, हम जो कुछ क्यों करना नहीं पड़े ला कर देते हैं। अगर शरीर बोलेगा हम ब्यूटी पार्लर में जाकर के सजना चाहती हूँ, बोले चलो ब्यूटी पार्लर में सजाएंगे। बोले जिम में जाना चाहता हूँ, बोले जिम ले चलेंगे। बोले चबन प्रास खाना चाहता हूँ, बोले खिलाएंगे। बोले हाँ गोलगप्पे पिज्जा पास्ता खाना चाहता हूँ, बोले चलो पिज्जा पास्ता खिलाएंगे। देखना ये शरीर जिस समय तुमको जो चीज मांग करेगी ना, उस समय हम उसको वही चीज देते हैं ला करके। लेकिन जब ये शरीर छूट जाती है, कहते जब हंस अकेला उड़ जाएगा, खाली पिंजरा पड़ा रह जाएगा, ये शरीर से जब परमात्मा चले जाए, जिस शरीर को इतने ब्यूटी पार्लर में सजाया, उसको चवनप्राश खिलाया, सोने की भस्म खिलाई, उसको जीव में ले जाकर इतने बढ़िया तरह से उसको ये किया, लेकिन जब शरीर से परमात्मा चले जाए ना, फिर शरीर जहाँ के तहाँ वही पड़ी रह जाती है, शरीर हमारे साथ में नहीं जाती। ये सबसे पहले धोखा देती। दूसरी नंबर थी जो सबसे सुंदरी, बोले सबसे सुंदरी कौन है? कहते ना हिंदी में कहावत है, बाप बड़ा ना भैया, कहते सबसे बड़ा, सबसे बड़ा भैया। हाँ, आप लोग सब जानते हो इधर सबसे बड़ा, आपको पता होगा कितने कष्ट से हीरो को हम कितने कष्ट से कमाते हैं। ये सबसे सुंदरी, क्योंकि पैसा के बगैर कुछ नहीं होता है, हैं? पैसा के बगैर कुछ नहीं होगी, सबसे सुंदरी। हम दुनिया को अगर ज्यादा पैसा होगा, बढ़िया गाड़ी में घूमेंगे, बढ़िया घर बनाएंगे, बढ़िया कपड़े पहनेंगे, लेकिन उन्होंने पैसा को पूछा जिसको इतने कष्ट कर कमाया, साथ में चलोगी? बोले मैं चलूंगी क्या, मैं देख रहा हूँ तुम कब मरोगे, मैं दूसरे से शादी करूंगी। मतलब क्या है, कभी शरीर जब छूट जाती है, बच्चों का कहाँ नजर रहता है, पिताजी का कितना प्रॉपर्टी कहाँ पर, एटीएम कार्ड में कितना पैसा है, कौन सा बैंक में कितने प्रॉपर्टी, ये शरीर छूटते ही वो सारे संपत्ति बेटे का नाम पर ट्रांसफर हो जाता है। इसलिए वो कहता है भैया मैं दूसरे से शादी कर लूंगी, तेरे साथ में नहीं जाऊंगी। ये भी हमें धोखे दे दी। तीसरी नंबर आई, तीसरी नंबर कौन है?
राजा जिसका मीठा मीठा बात सुनता था, मन की बात बोलता था। बलिए कौन है? बलिए परिवार वाले, परिवार को साथ में बैठ कर मन की बात बोलता है, हाँ? उनकी दुख सुख सुनता है। पहला नंबर पत्नी की आई, पत्नी से पूछा साथ में चलोगी? बोले हाँ चलूंगी, लेकिन दरवाजा तक चलूंगी। हमारी जो भारतीय संस्कृति है, जब पति शरीर छोड़ दे, पत्नी कहाँ तक जाती है? पता नहीं सूरीनाम में क्या होता है, सूरीनाम में यही होता है ना, क्या होता है, पत्नी दरवाजे तक चलती है, उसका आगे नहीं जाती है। बोलोगे तो चार कदम तो आगे चलेगी, लेकिन साथ में नहीं चलती है। परिवार वालों से पूछे चलोगे? बोले क्यों नहीं, तुम्हारे लिए अर्थी सजाएगी, राम नाम सत्य करते करते शमशान तक चलेगी, वहीं से जला करके टाटा करते करते वापस आ जाएगी, उसको आगे और नहीं चलेगी। यही तक था। अभी ध्यान देकर सुनो, जो काम की बात है, जो चौथी नंबर पत्नी थी, राजा जिसको जीवन में सबसे ज्यादा निगलेट किया है, बेकार किसी काम की नहीं है, कचड़े जैसे घर की फेंक करके रखा। अब उन्होंने पूछा पत्नी से, चौथी नंबर पत्नी से, चलोगी? बोले राजा तेरे साथ साथ में चलूंगी, तेरे को मैं बहुत दिल से प्रेम करती हूँ, लेकिन तुमने तो मेरे तरफ में देखा नहीं, कभी पूछा भी नहीं, लेकिन तेरे को मैं बहुत प्रेम करती हूँ, साथ साथ में चलूंगी, सुखी में सुखी और दुखी में दुखी रहूंगी। बोले वो कौन है जिसको हम जीवन में सबसे ज्यादा नफरत कर रहे हैं, सबसे ज्यादा निगलेक्ट कर रहे हैं? कहिए भगवान की भक्ति है, भगवान के भजन है और भगवान के नाम है। अगर किसको बोले भैया थोड़ा माला जप करो, पेट भरेगा? जिसका कोई काम धाम नहीं ना, बेकार कोई सब लेकर हरे कृष्ण कर रहे हैं, जिसका कोई काम धाम, हमारे पास में बहुत समय है, बहुत काम, टीवी देखने का, घूमने का, आयस करने का, हमारे पास में बहुत सारी काम है, भजन के लिए कोई काम नहीं। लेकिन भले ही शिवट में जो कुछ करो, लेकिन जब अंतिम समय आएगा, जब चार व्यक्ति कंधे पर ले जाएंगे, यही बोलेंगे पायो जी मैंने राम रतन धन पायो है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, बस तो अमोल को दी मरे सदगुरु, कृपा करे अपनायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। बोले जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सब ही खोवाए, जितने प्रभु का भजन हमने किया केवल वही साथ में जाती है। इसलिए मीरा कहती हैं, ले लो रे कोई राम का प्यारा, आवाज लगाऊं गली गली, राम नाम के हीरे मोती मैं बिखरा हूं गली गली। कहते जिन जिन ने यह मोती लूटे वो सब माला माल हुए हैं, और माया के जो बने पुजारी आखिर वो कंगाल हुए। आप लोग ये भजन सब जानते होंगे, ये मीरा की भजन है। कभी जिन जिनों ने प्रभु का नाम रूपी धन को लूटे वो जगत में बड़े बड़े धनी हो गए। बोले कौन कौन? बोले तुलसीदास, मीराबाई, हनुमान, तुलसी, नरसिंह भक्त, ध्रुव प्रहलाद। लेकिन हम क्या सोचते हैं, हम तो बॉलीवुड में हीरो हीरोइन बनेंगे। हमारी एक बहुत बड़ी इच्छा है, क्या इच्छा है, क्या चाहते हो? हम बॉलीवुड में हीरो हीरो और हीरोइन हम बॉलीवुड में बनेंगे। इसलिए संतों का कहना है, देखो जो बड़े बड़े हीरो थे ना, जो बड़े बड़े हीरो थे, अभी 10-20 साल पहले जो हीरो लोग थे, अभी दुनिया में वो हीरो का कोई नाम पूछ रहे हैं? प्रभु जी बात मत करो, इसलिए जो 10-20 साल पहले जो हीरो थे, अभी दुनिया उनका नाम कोई ले रहा है? अभी जो हीरो है उनको थोड़े दिन के लिए केवल नाम है, लेकिन बाद में कोई फिर नाम नहीं लेते हैं। बताओ हनुमान जी कब आए? कब आए हनुमान जी? त्रेता युग में आए, करोड़ों साल पहले। मीरा कब आई? ध्रुव कब आए? प्रहलाद कब आए? ये करोड़ों साल सत्य युग में आए, अभी भी इनका नाम जगत में अमर होता है। जब गीता रामायण भागवत पढ़ते हैं, इनके नाम जगत में अमर हो गया। कहते भैया अगर हीरो बनना चाहते हो ना, अमिताभ बच्चन नहीं तो शाहरुख खान, सलमान खान नहीं बनना, बनना तो हनुमान जैसे बनो, तुलसीदास बनो, प्रहलाद बनो। जब जब तक ये दुनिया रहेगा तब तक तुम्हारी नाम उजला रहेगा। लेकिन आप बड़े बड़े हीरोइन का नाम, भारत में एक श्रीदेवी का नाम सुनो, बड़ी प्रख्यात, वो बात रूप में शराब पीकर वहीं पर खत्म हो गई, पता नहीं चला कब मर गई। और बड़ी बड़ी हीरोइन का नाम अगर आप पढ़ोगे ना, सबके सब इतने डिप्रेशन में आई, सबके सब सुसाइड करके मरे।
इतने डिप्रेशन में लास्ट में आए, बड़े बड़े हीरोइन का अगर नाम उठाकर पढ़ोगे इतने डिप्रेशन में आए लास्ट में सुइसाइड करके मरे। लेकिन हीरो बनना तो भगवान की भक्त बन करके हीरो बन जाओ, देखना ये दुनिया जब तक रहेगा तब तक तुम्हारी नाम होता रहेगा, दुनिया तुम्हारी नाम लेते रहेगी। इसलिए आप बताओ कौन सा पत्नी को हमसे ज्यादा प्यार करनी चाहिए, बताओ कौन सा पत्नी को, बताओ कौन सा पत्नी, चार पत्नियों में कौन सी पत्नी को प्यार करनी चाहिए ज्यादा, जोर से बोलो, अरे जोर से बोलो, हाँ चौथी नंबर जो है हाँ? जो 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 चौथी नंबर की जो पत्नी है बीवी है उसको ही ज्यादा हमें ध्यान देनी चाहिए, क्योंकि अंतिम समय में वही हमारी काम में आएगा। इसलिए मैंने पहले बताया था जो प्रभुपाद जिसने संपूर्ण पृथ्वी में हमारे सनातन धर्म को संपूर्ण पृथ्वी में जो प्रचार किया वो कहते थे, देखो ध्यान देकर, वो कहते थे भगवान हमें 24 आवर दिया, 24 घंटा दिया, पहले 8 घंटा सो, 8 घंटा काम करो और 8 घंटा भजन करो, वो कहते थे 8 घंटा भजन करो। अगर आप बोलोगे नहीं 8 घंटा काम के लिए काफी नहीं, पर फिर 12 घंटा काम कर लो, 12 घंटा काम करो और 8 घंटा सो, बहुत है कि नहीं, 8 घंटा सोने के लिए बहुत है, 12 घंटा काम करने के लिए बहुत है, फिर 4 घंटा बचेगा। वो कहते थे सवेरे उठ करके हैं 2 घंटा अपना परिवार को परिवार मत मानो, वो कहते थे ये परिवार को सब शत्रु मानो, ये कोई परिवार में हमारे मित्र नहीं है, ये सब शत्रु है परिवार में, वो कहते थे। और 2 घंटा बैठ करके गीता पढ़ो, रामायण पढ़ो और क्या करो, भगवान के नाम जप करो, भगवान के 2 घंटा अच्छे तरह से डट करके भजन करो। अब अपना माता जी की जीवन देखो, यही करते थे सवेरे उठकर गीता रामायण पढ़ो भजन करना, फिर अपना परिवार को सब मित्र मान लो, परिवार फिर मित्र मान लो, फिर जब शाम को काम से आते हो फिर 2 घंटा बैठो, भगवान के नाम जप करो, गीता रामायण पढ़ो, भागवत पढ़ो, हाँ भागवत पढ़ो, फिर अपना परिवार को फिर मित्र मानो, वो कहते थे। कोई एक व्यक्ति था जिसने हमारी बड़ी गुरुजी को पास में आया, बोले गुरुदेव बेटा मेरा बात नहीं सुनता है, अब ध्यान देकर सुनो, कहते बेटा मेरा बात नहीं सुनता है, थोड़ा बेटे का समझा दो। पहले तो थोड़ी बहुत कहीं बात सुनता था, लेकिन जब से शादी हो गया पता नहीं उसको क्या हो गया, हमारे एकदम बात नहीं सुनते। देखो हमारे बड़े गुरु जी ने क्या कहा, बोले बेटा रामायण पढ़ते हो, गुरु जी ने बेटा रामायण पढ़ते हो, बच्चों को रामायण कभी पढ़ाया तुमने, बोले नहीं, बोले जो रामायण नहीं पढ़ेगा उसका दुर्गति ऐसे होगा। अगर तुम रामायण पढ़ता ना, रामायण में लिखा हुआ है प्रात उठई रघुनाथा मात पीत गुरु नमई माता, भगवान सवेरे राम उठ करके सबसे पहले पिता माता के चरण छूते थे, गुरुजन को चरण छूते थे। अब रामायण देखे होंगे ना, जब दशरथ महाराज शयन करते हैं भगवान राम पिताजी की चरण सेवा करते हैं। अगर तू रामायण पढ़ता है ना, बच्चे को रामायण पढ़ाता, जरूर बेटा उठ करके पहले तुम्हारे चरण छूता। स्मार्टफोन तो पकड़वा दिया बेटे को, 10-20 हजार किलो की स्मार्टफोन पकड़वा दिया, कंप्यूटर तुमने पकड़वा दिया। गुरु जी कहते थे, बोले बेटे को कहीं बोला बेटा थोड़ा रामायण भी पढ़, बेटा थोड़ा गीता में भी पढ़, कभी बताया तुमने बेटे को, खुद पढ़ता है गुरुदेव, बोले खुद पढ़ता है रामायण तू, बोले नहीं, बोले जो रामायण नहीं पढ़ेगा, जो नाम रामायण नहीं पढ़ेगा उसको गति ऐसे ही होगा। इसलिए आप लोगों ने इंडोनेशिया का नाम सुने हो, इंडोनेशिया वो मुसलमान कंट्री है, वो भारत से एक मुरारी बापू नाम सुने होंगे जो राम कथा अच्छी करता है, वो भारत से मुरारी बापू को मुसलमान लोग बुलाते हैं और अपना देश में रामायण कथा करते हैं। बोले क्यों क्यों रामायण सुनते हैं, बोले रामायण सुनने पर भाई भाई में कैसे प्रेम होनी चाहिए। देखो भारत ने क्या किया, भारत ने सौतली मैया का, भारत ने उसने भैया को इतना प्रेम है राम के लिए, उन्होंने 14 साल के लिए, उन्होंने राम जो वनवास गए 14 साल के लिए, उन्होंने जटा धारण करते हुए नंदीग्राम में राम जैसे प्रभु की सेवा के लिए राम जैसे वेश धारण करते हुए खड़ा होकर उन्होंने पूजा किया। प्रभु राम ने कितना रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाए बरु वचन न जाए, पिताजी की सेवा के लिए उन्होंने क्या किया, 14 साल के लिए भगवान वनवास गए, मतलब पिताजी की कैसे आज्ञा पालन करनी चाहिए। राम अगर रामायण पढ़ो, भाई भाई में कैसे प्रेम होनी चाहिए,
पिता बेटे से कैसे प्रेम होने चाहिए, स्त्री यहाँ कैसे सती बन करके रहे। एक रात्रि कोई धोबिनी आ रही थी, एक रात कहीं रुक गई, इसी के लिए भगवान राम को सीता को त्याग करना पड़ा। बोले क्यों? बोले घर का स्त्रियां बहु बेटी सती बन करके रहे। इसलिए इंडोनेशिया में मुसलमान लोग ये रामायण को कहते, उनको यूनिवर्सिटी में रामायण पढ़ाई हो रही। बोले ये रामायण पढ़ने पर घर में शांति सुख रहेगा, इसलिए कहते हैं घर में अगर गीता हो, बहु जैसे सीता हो और राम जैसे बेटा हो। क्या हो? घर में गीता हो और रामायण हो, घर में बेटा जैसे राम हो और सीता जैसे बहु हो। क्या तो घर में वो वैकुंठ है, वो घर में ही वो वैकुंठ। इसलिए जो इसलिए आप लोग भी क्या करो, गीता रामायण को पढ़ो और अपना बच्चों को, सब बच्चों को जो सेमिनार ना देखो, कुछ कुछ बच्चों को यहाँ सेमिनार बुलाए हैं। इसलिए आप लोग भी घर में बच्चों को उल्टा सीधा रास्ता में नहीं घुमा करके ये सेमिनार में आओ, ये बच्चों को भी लाओ सेमिनार में, और देखो तुम्हारे घर में ही तुम्हारे घर वैकुंठ बन जाएगा, घर घर नहीं रहेगा है। देखो यहाँ पर कुछ कुछ छोटे छोटे बच्चे आए हैं, देखो ये लोग भी बड़े सुंदर। हाँ देखो यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे सबके सब आए सब, इसलिए आप लोग भी घर से सब बच्चों को बुला करके ले आना, ठीक है ना? सब बच्चों को लेकर आना। देखो छोटे छोटे बच्चे कैसे कलम कंठी तिलक लगाए, हाँ सब माला जप करते हैं सब बच्चे लोग, ठीक है ना? इसे जिस घर में बच्चे भजन करेंगे वो घर भगवान की धाम होगा, ठीक है ना? इसलिए चौथा रानी को प्यार करनी चाहिए। आपने फिर महाप्रभु का नाम सुनेंगे, चैतन्य महाप्रभु का। एक दिन महाप्रभु को भक्तों ने निमंत्रण दिया, बोले प्रभु हमारे घर में आपका भोजन है। बोले सबके घर में मैं खाना नहीं खाता हूँ। बोले किसको घर में खाना खाओगे? बोले जो लखपति बनेगा उसको घर में खाना खाएंगे। उस समय लखपति मतलब है 1,00,000 स्वर्ण मोहर। बोले प्रभु हम तो कभी लखपति बन ही नहीं सकते, हमारे घर में 100 रुपया तक भी नहीं, फिर हमारा घर में क्या भोजन नहीं करोगे? फिर महाप्रभु समझाए, जानते हो असली लखपति किसको कहते हैं? बोले किसको कहते हैं? बोले रोजाना 1,00,000 जो ठाकुर जी के नाम जब करते हैं। कुछ दिन पहले इंडिया में अमिताभ बच्चन का नाम सुने सब जानते हो, वो बोलता था करोड़पति कौन बनेगा, वो बोलता था कौन करोड़पति बनेगा। हमारे भारत में एक याद मूवी आती थी, इसलिए यहाँ पर चैतन्य महाप्रभु कहते लखपति कौन बनेगा है। भक्त लोग बोलता हम कभी बन ही नहीं सकते। बोले देखो असली लखपति वही जो 1,00,000 ठाकुर जी की नाम जब करते वही असली लखपति है। हाँ आप मेरे तरफ में देखो, आप लखपति कैसे बनोगे? आपको माला कैसे करोगे ना? आज आप लोग को माला दूंगा, जो जो माला नहीं लिए हैं आप लोग एक एक माला दूंगा। देखो जो लोग गले में तुलसी कंठी पहनना चाहते हो सही सही रूप में कंठी पहनोगे और उन लोग तुलसी माला लेकर भजन करोगे। आपको वेजिटेरियन होनी चाहिए, वेजिटेरियन। अगर मांस मछली अगर छोड़ दोगे है, मांस मछली अगर छोड़ दोगे, सारी गंदी चीज को छोड़ दोगे, फिर तुलसी माला, फिर गले में आप लोग तुलसी माला पहनना। जो गले में तुलसी माला पहनोगे आप लोग को कथा के बाद में एक घर में बैठा करके थोड़ा समझा करके दे दूंगा, ठीक है? और जो लोग बोलेंगे नहीं अभी हम प्योर वेजिटेरियन नहीं बन सकते हैं, हम धीरे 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 कोशिश करके छोड़ने के लिए, फिर आप लोग नीम माला लेकर के प्रैक्टिस करते रहना। जितने भगवान के नाम जप करोगे उतना हमारे पाप खत्म होगा, और धीरे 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 अपने आप हृदय से सब गंदी चीज खाने की अपने आप खत्म हो जाएगी। फिर तुलसी गले में तुलसी की माला धारण करो, फिर तुलसी माला लेकर के फिर भजन करना। और जो बोलेगा नहीं हम पूरा प्योर वेजिटेरियन मांस मछली नहीं खा रहे हैं, फिर आप लोग तुलसी माला गले में ले लेना और जप करने का भी तुलसी माला, आपको हम अलग बैठा करके समझा करके देंगे, ठीक है? और जो बोलेगा धीरे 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 छोड़ेंगे, फिर आप लोग यहीं से आप लोग को नीम की माला आपको दे देंगे, आप उसको लेकर प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है? और देखो कैसे लखपति कैसे बन, कैसे माला जप कर दो देख लो। देखो ये जो अंगुल है ये गंधा अंगुल है, ये अंगुल को हम इसमें टच नहीं करवाते, स्पर्श नहीं कराते, क्योंकि सबसे पहले ये अंगुल निकलता तेरे को हम देख लेंगे, सबसे तेरे को मैं देख लूंगा, तू क्या मेरे को क्या समझते हो? हाँ हम थोड़ी ऐसे देखना, ये अंगुल सबसे पहले गंधा अंगुल निकलता है, इसलिए ये अंगुल को हम ऐसे सीधा रखते हैं और ये बीच वाले अंगुल ऊपर में ये माला रखते हैं। कभी ये सुमेरु, सुमेरु नहीं, ये राधा कृष्ण का स्वरूप है,
ये एक एक मोती नहीं, ये एक एक गोपी है और यहाँ पर एक धागा है। ये भगवान के आठ जो मेन सखियां हैं, ललिता, विशाखा, चंपकलता, तुंग विद्या, चित्रा, सुचित्रा, रंगदेव, सुधरी। और ये एक तरफ में मोटी, एक तरफ में छोटी। मोटी मतलब है भगवान की बड़ी बड़ी गोपियां हैं, छोटी मतलब ये भगवान की छोटी छोटी गोपी हैं, है छोटी छोटी ये गोपियां हैं। ये माला को यहाँ पर ऐसे रख करके, जैसे हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, सबसे सब बोलो मेरे साथ, हरे एक मोती सरकार है। फिर दो बार बोल कर दो मोती, देखो एक लखपति कैसे बना हुई, जैसे हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हाँ ये 16 बार हो गया। और इसमें 108 मोती हैं। जब ये माला को करते करते जब यहाँ समाप्त हो जाए, इसको पार नहीं करते हैं क्योंकि राधा कृष्ण का रूप है, फिर उसको ऐसे घुमा देते हैं, घुमा करके फिर छोटे तरफ से दो बार करनी चाहिए, हैं? इसलिए अगर ये माला को 16 राउंड अगर ये माला हो गया तो हिसाब से होता है 25,000। अगर हमने 64 माला अगर कर लिया तो हिसाब से होता है 1,00,000। इसलिए जो 64 माला कर लिया, ये भगवान स्वयं कह रहे हैं, बोले तुमने 1,00,000 नाम नहीं जप किया, तुम्हारे नाम पर बैंक में 1,00,000 रुपया फिक्स डिपॉजिट हो गई, 1,00,000 रुपया फिक्स डिपॉजिट हो गई। बोले इंटरेस्ट कितना मिलेगा, मीरा कहती है दीना दीना बड़ा सवायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। मीरा कहती है 1,00,000 आज नाम जब किया ना, एक दिन में सवाय, सवाय मतलब 1,25,000, 4 दिन में 2,00,000, 4 दिन में 2,00,000 यूरो हो गया बैंक में तुम्हारी फिक्स डिपॉजिट हो गई, हाँ 2,00,000 यूरो। फिर जब शरीर छूटेगा ना, इसलिए कबीर कहते हैं, देखना जगत में सबके सब डरते हैं मरने के लिए, कबीरा कह रहे हैं जगत में सब डरे, सब लोग डरते हैं मरने के लिए, लेकिन मेरा मन बड़ा आनंद हो रहा है। बोले भैया क्यों, दुनिया तो डरते हैं मरने के लिए, तो आनंद क्यों हो रहा है? कबीर कहते हैं कब मरिए कब मिलिए परमानंद, क्योंकि हम जिंदगी भर प्रभु का भजन किया है ना, जिंदगी भर प्रभु का नाम जब हमने किया है, हमें पता है जब मरेंगे ना हमारे लिए VIP व्यवस्था होगा, एरोप्लेन आएगी बोलोग भाई वृंदावन से, रथ में बैठी करके हम जाएंगे भगवान का धाम को, हैं? इसलिए मेरा मन में आनंद हो रहा है, भजन किया। कहते हम डरते हैं क्यों मरने के लिए, कारण ही भागवत में बताया, जो व्यक्ति प्रभु का भजन नहीं करते फिर उनको नरक जाना पड़ता है, बड़ा दुख कष्ट मिलता है, फिर तो उसको 84 लाख जन्म में भटकना पड़ेगा, फिर एक बैतरण नदी पार करना पड़ता है जिसमें केवल टाटी पेशाब खून पी का वो नदी होता है, उसको वो पार करना पड़ेगा, इसलिए बड़ा दुख उठाना पड़ेगा, इसलिए डरते हैं। लेकिन जो भजन करेगा वो सीधा गोलोक वृंदावन जाएगा। इसलिए कबीर कहे तो मैं तो बड़ा प्रसन्न हूँ, मत करके प्रभु के पास में तो जाऊंगा, इसलिए प्रभु का भजन करके ना कोई डर भय नहीं रहेगा, क्यों आपके लिए VIP व्यवस्था, वैकुंठ से रथ आएगा सीधा ठाकुर के पास में जाएंगे। इसलिए हाँ, इसलिए इसको 1,00,000 हो गया हरि नाम, इसलिए जो इसलिए चैतन्य महाप्रभु का जो भक्त लोग है ना, कभी भी ये माला कभी नहीं छोड़ते, ये माला कभी नहीं छोड़ते, हर समय ये माला को अपना पास में रखते हैं, क्योंकि जो एक एक जो श्वास जा रहा है ये अनमोल जीवन हमारे नष्ट हो रहा है, करोड़ रुपया से एक श्वास को हम वापस नहीं ला सकते हैं, श्वास का तभी सार्थकता जब श्वास श्वास में भगवान के नाम मिले। इसलिए आप लोग हर समय माला को क्या करना, माला को भले ही हीरो को भी भूल जाओ, भले ही हीरो को भी भूल जाओ पास में नहीं, लेकिन ये माला कभी मत भूला करो, ये माला को अपना पास में रखो। महाप्रभु जा ट्रेन में बैठ करके जा रहे माला करते करते जाओ, कार में जा रहे हो माला जप करते करते जाओ, रास्ता में चल रहे हो भजन भगवान के नाम करते करते जाओ, इसलिए दुनिया भूल जाओ लेकिन माला मत भूला करो, हाँ इसलिए माला जप करना, ठीक है। इसलिए आप लोग जो गले में तुलसी कड्डी पहनोगे, जो इच्छा जिनकी है, जो प्योर जो वेजिटेरियन हो गए आप ले लेना,
और ये कथा के बाद में जिसको मतलब धीरे धीरे हम पी और विजय क्रिया बनेंगे, आप लोग नीम की माला लेकर करना, एक माला कर करना। Er zijn mensen die hier net het seminar gevolgd hebben. En door die geef ik de mala's einde van de dag deel 5. Alleen afgelopen seminar heb ik daarmee gewacht, omdat ik wist dat mijn Guruji hier zou komen. En het is genadiger en krachtiger om een mala van een sadhu te krijgen. Zodoende dat ik mensen die graag ook een mala gezegend vanuit een sadhu wilden krijgen, heb ik ook de gelegenheid gegeven om vandaag hier aanwezig te zijn. En ik wil vragen voor de mensen die verleden week seminar gevolgd hebben en geen mala hebben gekregen, of ze even naar voren kunnen komen om een mala te krijgen van Guruji. We kunnen even met een rij, kunnen mensen even vanuit daaruit een rij maken, dan hebben we dat even gehad. En daarna gaan we even met z'n allen één rondje mala chanten en overgaan naar het volgende onderdeel. Shivani, kom even voor mama zijn. Dus de mensen die niet mala willen ontvangen, die kunnen nu in een rij komen staan. De mensen die Tulsi mala willen ontvangen, wat Maharaji net uitlegde, kan je even je naam hier opschrijven. Dan hoef je niet nu al een mala te krijgen, dan neem je je straks apart. Dan krijg je hem apart. Dus nogmaals, we hebben twee soorten malas voor de mensen die niet vegetarisch nog zijn. Die kunnen nu een mala krijgen. En mensen die vegetarisch zijn, die kunnen apart een andere mala krijgen die zeer krachtig is ook om te chanten. Dus bij deze.
सब माला को लेकर के सबके सब ये समझो हम सबके सब वृंदावन में ठाकुर जी की चरण में चल रहे हैं, ठीक है ना। सबके सब वृंदावन में बैठे हुए, सबके सब आंख बंद कर लेना, आंख बंद करके समझो वृंदावन में बैठे हुए बैठ करके ठाकुर जी की चरण में। ये जो हरे कृष्ण महामंत्र, इसका चार अर्थ है। हरे मतलब हरि का नाम, हरे है हरि का नाम, हरे हरे मतलब जीवन का जितने दुख कष्ट को जो हर लेते हैं, संसार में जितने दुख कष्ट है वो सारे दुख कष्ट को जो हर ले, इसलिए उनका नाम हरि। दूसरा नाम है कृष्ण। क्री मतलब होता है मन, हमारा बड़ा चंचल है, मन इधर उधर भटकता है, मन को शांति नहीं मिलती है। लेकिन जब क्री अक्षर को कोई बोलेगा, ये जो अशांत मन है, जो चंचल मन है, क्री मतलब होता है मन को खींच करके लाना, और स्ना मतलब होता है आनंद देना, मतलब जो चंचल मन को, अशांत मन को जो शांत कर दे और जीवन में जो हमें आनंद प्रदान करे, इसलिए उनका नाम कृष्ण। बोले राम, बोले राम मतलब क्या है, बोले सबका हृदय में जो रमण करे और जीवन में हमें जो आराम दे। हृदय में रमण करते हैं और जीवन में हमें जो आराम प्रदान करते हैं, शांति सुख देते हैं, इसके इसका ये तीन अर्थ है। अगर ये भगवान के नाम जप करोगे जीवन में आपको तीन चीज मिलेगी। तीन चीज क्या मिलेगा? हरे मतलब दुख कष्ट जो हर ले, कृष्ण मतलब चंचल मन को शांत करे और आनंद दे, और सबका हृदय में जो रमण करे और जीवन में जो आराम दे, इनका नाम है। और इसका ये इसकी साधारण अर्थ है। इसका जो विशेष अर्थ है, हरे मतलब होता है राधा जी का नाम, कृष्ण का मन को, चित्त को जो प्रेम से जो हरण करते हो, हरे श्री राधे। कृष्ण मतलब होता है कृष्ण, हरे कृष्ण मतलब राधे कृष्ण की जुगल नाम है, ठीक है ना। इसलिए सबके सब इसी भाव से बैठ करके साथ जो वृंदावन में बैठे हुए हैं, यहाँ पर कितने भक्त हैं? कम से कम 200 भक्त होंगे, हैं? अगर 200 भक्त होंगे सबके सब जोर जोर से लाउडली, एवरीबॉडी चैंटिंग लाउडली, क्योंकि जब हम जोर से बोलेंगे सभी का आवाज सभी का कान में जाएगा। माला तो एक जब करेंगे लेकिन सभी का आवाज सभी का कान में जाएगी, समझो 200 माला करने का फल मिल जाएगी। मतलब है आज आप 3 लाख आपका नाम पर बैंक में 3 लाख रुपया फिक्स डिपॉजिट हो जाएगी, है? और ये अगली जीवन में ब्याज समेत इंटरेस्ट को साथ में अगली जीवन में मिलेगा। इसलिए सबके सब बैठ करके मेरे साथ में जप करो, ठीक है। और जिनको पास में है तो ठीक है, जो नहीं है तब भी हमारे साथ में कर लो। ये नाम जप करने से एक नाम हम बोलते हैं, श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्त वृंद। मतलब कलयुग में भगवान ये पंच रूप में आकर के सर्वत्र ही हरि कीर्तन को प्रचार किया है, हैं? इसलिए हरि बोलो मेरे साथ में, बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। एक बुद्धि सर गया केवल एक मंत्र करें, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Kr
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Rama Hare काम करो, प्रभु का मुंह में नाम लो, फिर जब शाम का हो
और थोड़े से हरिनाम करने के लिए कोशिश करना, दिन में तो चार माला कर लेने के लिए कोशिश करना, ठीक है। और उससे जितने ज्यादा हो सकता है, आप देखना जितने प्रभु की नाम जप करोगे उतना शांति सुख मिलेगा, घर में उतना आनंद आएगा। जितने प्रभु के नाम जप करोगे, जितने समय जैसे यहाँ पर बैठे हैं, एक दो घंटा से बैठे हैं, आपका संसार का कोई बात याद है? संसार में हम कोई सब दुखी है, कोई तन से, कोई मन से, कोई धन से, कोई बीवी से, कोई बॉयफ्रेंड से, कोई गर्लफ्रेंड से, कोई परिवार से, कोई काम से, कोई मन से, दुखी दुखी है। लेकिन देखो जितना समय हम बैठ कर हरिनाम कर रहे, कथा सुन रहे, आपको कोई दुख याद है? कोई दुख याद नहीं। जितने समय प्रभु की भजन करेंगे जीवन का सब दुख कष्ट सब दूर हो जाएगा। इसलिए कोशिश करना ज्यादा से ज्यादा माला जप करने के लिए, ठीक है ना। ये माला दिए हो कोशिश करना, ऐसे नहीं माला को लटका कर रख दिया, नहीं, रोज जरूर कुछ ना कुछ माला जप करनी चाहिए। ये माला को भी भूखा नहीं जानी चाहिए, मतलब ये हरिनाम हमारे पास में आया, मतलब स्वयं राधा कृष्ण हमारे पास में आए, ठाकुर जी स्वयं हमारे पास में आए हैं। इसलिए माला जप करना मतलब होना है ठाकुर जी की सेवा करना, क्योंकि हरि से हरि बड़ा हरि का नाम है। और दूसरी बात है, जैसे आप लोग सेमिनार में आए हो, कोशिश करना कंटिन्यू आने के लिए। अगर कंटिन्यू नहीं आएंगे फिर माला भी छूट जाएगी, भजन भी छूट जाएगी, सब छूट जाएगा धीरे धीरे। इसलिए श्री महाप्रभु कहते हैं जैसे एक पौधा लगा, पेड़ लगा, अगर उसमें पानी नहीं देंगे बताओ कब तक वो जिंदा रहेगा? सूख जाएगी, जैसे गमला होते हैं हर टब, उसमें जैसे कोई पौधा लगाए अगर पानी नहीं देंगे कब तक रहेगा? वो सूख जाएगी धीरे धीरे। जब तक हम संतों की संग नहीं करेंगे, इसी सोसाइटी जुड़े नहीं रहेंगे, धीरे धीरे भक्ति धीरे धीरे घटते घटते कम होते जाएगा। एक दिन वो लता सूख जाएगी, हरिनाम करने में आनंद नहीं आएगा, भजन करने में आनंद नहीं आएगा। जब कंटिन्यू आते रहोगे फिर धीरे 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 भक्ति की रंग चढ़ेगी, सारी गंदी चीज अपने आप दूर हो जाएगी, धीरे धीरे भक्ति का रंग धीरे धीरे आपके ऊपर में ये भक्ति का रंग चढ़ा हुआ रहेगा, ठीक है ना। इसलिए कोशिश करना कंटिन्यू आने के लिए कोशिश करना। देखो जैसे वो दीदी खड़े हो जाओ, देखो ये दो पति पत्नी है, वो उसका पत्नी डॉक्टर है, आई आंख की डॉक्टर है, हाँ? जैसे हमारे यहाँ पर कुछ परिवार लोग हैं, ये लोग भक्ति में आ रहे हैं, कंटिन्यू आ रहे हैं। देखो ललाट में तिलक है, घर में सुंदर ठाकुर गए, उनकी छोटी बेटी है तिलक लगा दी है, हैं? स्टैंड अप हरे कृष्णा, व्हाट इज योर नेम? उसको बोला स्टैंड अप। हाँ देखो ये छोटी लड़की, देखो तिलक लगाई, गले में तुलसी लगाई है, कारण है ये आती रहती है, ये जुड़े हुए हैं। लेकिन जब इसको छोड़ दोगे फिर गला से कंठी उतर जाएगी, तिलक खत्म हो जाएगी और माला जहाँ के तहाँ लटक रह जाएगी। फिर क्योंकि अपने संग नहीं कर रहे हो, ये पौधा में पानी नहीं दे रहे हो, फिर एक दिन सूख जाएगी वो लता सूख जाएगी, बढ़ेगी नहीं। इसलिए जैसे एक चोर का संग करो चोर बन जाओगे, शराब पीते हैं उनको साथ में बैठो शराब पीना शुरू कर दोगे, जो गंजा फूंकते हैं उनको साथ में बैठो गंजा फूंकना शुरू कर दोगे, जो सिगरेट पीते हैं उनको साथ में बैठो फिर सिगरेट फूंकना शुरू कर दोगे। क्योंकि संग मूल है, जैसे संगत करोगे वैसे रंग बनेगा। अगर भक्तों का संग बनोगे तो भक्त बन जाओगे, संतों का संग बनोगे तो संत बन जाओगे। इसलिए कोशिश करना कंटिन्यू आने के लिए, कंटिन्यू आने के लिए कोशिश करना। फिर तो धीरे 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 देखना आपका पूरा परिवार, कोई एक व्यक्ति सेमिनार में आया मैंने देखा पूरा परिवार को उसने ले आया, जैसे हमारे प्रेमानंदी कहाँ गई, प्रेमानंदी कहाँ गई, प्रेमानंदी काम करते थे, देखो देखो इसने इसने खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ, देखो देखो ये जानती हो ना इसको, देखो ये एक लड़की आई है, ये भी डॉक्टर है, एक लड़की आई उसने पूरा उसको पिताजी को ले आए, उसको माताजी को ले आए, इतना नहीं उसने फिर सूरीनाम, एक सूरीनाम से है, फिर उन्होंने अपना घर में ले गए, ले करके उसने पूरा उनका परिवार को बुलाई, पूरा इनके घर में फिर भागवत ब्रह्म महाराज गए, भागवत रखता गया इनकी पूरा कुछ परिवार के लोग वहां बैठे, वहां उनके परिवार को बैठे हैं उनकी वो स्टैंडर्ड देखो
देखो ये देखो कितनी लग लगाई, इसलिए इनके बहन मतलब ये एक आई ना पूरा जितने परिवार है पूरा सारे परिवार को उसने जोड़ दिया। इसलिए भागवत में बताया बंस में जब एक व्यक्ति प्रभु की भजन कर नरसिंह भगवान कहते हैं उसको 21वीं पीढ़ी उद्धार हो जाता है। बोले कुलम पवित्रम जनन किता था, जो पिता माता बच्चे को जन्म देते हैं उनका जीवन भी धन्य हो जाता है। नृत्य स्वर्ग पितर पितर साम ये नरसिंह भगवान कह रहे हैं, जितने पूर्व पुरुष तुम्हारे चले गए जब देखते हैं बंस में एक व्यक्ति प्रभु का भजन करते बोले नृत्य स्वर्ग स्वर्ग में हाथ उठा उठा कर नाचने लग जाते हैं। हमारे अहोभाग्य है बंस में भक्ति करने वाले बच्चे जन्म हुए नाचने लग जाते हैं। वसुंधरा वसतिश्च धन्या, जिसे पृथ्वी को ऊपर कोई बच्चा जन्म ग्रहण करता है पूरा वो पृथ्वी धन्य हो जाता है। बोले जैसा हम कुले वैष्णव नाम नयम, एक वैष्णव संतान जन्म लेने का इतना लाभ है हैं। इसलिए अगर आप जुड़ोगे तभी आप दूसरों को जोड़ सकते हो, जब तक आप नहीं जुड़ोगे तुम्हारी भक्ति ही डामाडोल भक्ति है, ठीक से माला नहीं जप करते हो भक्ति नहीं करते फिर दूसरों को भक्ति में आप प्रेरणा नहीं कर सकते हो। जब स्वयं भक्ति करोगे अच्छे तरह से फिर दूसरों को भी भक्ति में दूसरों को भी भजन में लगा सकते हो, ठीक है ना। इसलिए कंटिन्यू आते रहना, दुनिया छूट जाए एक दिन दुनिया छूटेगा ही, तुम नहीं छोड़ने पर दुनिया तुम्हें छोड़ देगी, लेकिन प्रभु का भक्ति नहीं छोड़नी चाहिए। क्यों? यही साथ देने वाले, दुनिया में कोई साथ नहीं देगा। कथा सुन रहे थे ना, पत्नी दरवाजा तक परिवार स्मशान तक, आगे कोई जाने वाले नहीं, आगे तक केवल भगवान की भक्ति ही जाएगा, भगवान की प्रेम हो जाएगी, ठीक है ना। इसलिए कंटिन्यू कोशिश करना, जब जब हमारे सन्यासी लोग आते हैं भक्त लोग आते हैं कोशिश करना आते रहना, ठीक है ना। आते रहोगे तो फिर भक्ति तुम्हारी बढ़ते रहेगी, पास एक दिन गोलोक वृंदावन में पास पहुंच जाओगे, ठीक है। बोले श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय, पिता जय जय श्री राधे। अभी हम सबके सब खड़े होकर के ठाकुर जी की आरती करेंगे, टाइम हो गया ना, थोड़ी समय थोड़ी कीर्तन कर लेंगे, ठीक है। सबके सबको नाचने का, भगवान के कीर्तन में जो नाचता है ना, हम कहते हैं ना पार्टी में जाओ, पार्टी में तीन काम होता है डांसिंग ईटिंग और सिंगिंग, पार्टी में तीन काम होता है। बोले भैया रोज रोज पार्टी करो सिंगिंग गाओ ना भगवान का कीर्तन गाओ, नाचो भगवान का कीर्तन में खाओ भगवान का प्रसाद, इसलिए सब फेवरेट स्टैंड अप। अभी हम कीर्तन करके सबके 5 मिनट नाचने का, ठीक है।